Friends, let us start with the session. Let me share my screen. Okay, can you see my screen? Yes, sir. Okay. Yes. So before we start, let us understand that what is the purpose of attending this session? Why you would like to attend this session? Because everyone has, today Sunday, we all know that, and we know that on Sunday we used to take rest. So let us know that why you would like to attend this session first, and then we are going to start that how the digital marketing can help you, right? So first thing I would like to know, yes, so start with the Rushabh. Yes, Rushabh, can you just unmute your mic and let us know that why you would like, what is the goal you are attending this demo session? Yeah, hi, good morning to all. Morning. Yes, yes, go ahead. Do digital marketing courses to hone my skill and to enhance my knowledge. Okay. And to do something in this field, venture. Okay. Be it a freelancer or into my own enterprise. Okay, got it. Got it. What you are doing at the moment? Currently, I'm seller in on Amazon and Flipkart. Okay, got it. Very good. Perfect. And I have 8 years of. 8 to 9 years of e-commerce experience, starting with fiber to fashion, Amazon. Okay, great. Then many things you will learn from this session only. Okay, great, very good. Yeah. And yes, Dr. Chetan Sudha, yes, please advise the objective of attending this session. Yeah, hi, good morning, everyone. Myself, Dr. Chetan Sudha, and professionally, I'm a doctor and working in a pharmaceutical industry as a drug approval industrial hygienist. So whatever you are using drug in the market, they are coming through scrutinizing from my side. So whenever I give approve, then and then they can launch the means the batch, whole batch in the market. And I'm looking after the preventive aspects of the workers, healthcare workers, whatever they are working in the industry, whatever the exposure they are getting from the exporters, I'm preventing them. Okay. So this is my main core function. And secondly, I'm having my own entrepreneurship. I'm having two firms. One is my own Global Institute of Health Science, which is totally online platform. Okay. And another one is quality outsourcing. Through that, I'm into business of healthcare housekeeping services. Okay, great. So I have joined this program to learn the digital marketing, which can be helpful in my two ventures, which are online basically. Okay. So to promote my own firm digitally, that is my main purpose to join this. Very good. Perfect. I assure all of you that you will learn minimum 5 to 10 things which you can implement in your business from today only, right? That is my commitment. Whosoever is attending the session, right? Yes. Okay, great. Nice that you are doing the quality control and helping us to cure our health. Yes, Rahul. Yes, please advise the objective you are attending this session. Good morning, everyone. Good morning. I am a student of BA part BA second year. Okay. And I want to get some job in digital marketing. Okay. So I want to know, I'm interested in this field. So main purpose is to get this to get a job from this. Got it. So what you are doing at the moment? At the moment, I am VA second year. I am student. Okay. Great. This one is, I am studying student. Okay. Great. Yes, yes, Sheikh, please unmute your mic and let us know the objective of attending this session.
Hello. Hello. Yes, good morning. We can hear you. Sir, yes, aap Hindi mein bhi bol sakte ho, Gujarati mein bhi bol sakte ho. There is no language restriction. Right, you can, aap Hindi mein bhi bata sakte ho, aur Gujarati mein bhi bata sakte ho, aur English mein bhi bata sakte ho. Important cheez wo hai ki aap, aapka jo objective hai, wo clearly bata sako. That is the main goal. मेरा डीएस है, लोन का काम है. ओके, वेरी गुड. सारी बैंक्स का हम लोन करते हैं. ओके, प्राइवेट और नेशनलाइज प्रोजेक्ट्स लोन वगैरह सब. गॉट इट. तो उसके लिए क्या है कि ये डिजिटल मार्केटिंग हेल्पफुल रहेगा. एग्री. हम लोग, हमारे दो क्लाइंट है जिसके लिए हम लोग फेसबुक और इंस्टाग्राम से लीड जनरेट करते हैं, जिनको लोन चाहिए उनके लिए. जी यस यस, गॉट इट. Okay, great. So you would like to learn yourself and help generate the lead to grow your business. That is what your objective is, right? Grow my business. Okay, great. Yes, Hitesh. Hitesh ne to I think bata diya hai. Yes, Yash, aap bataiye. Aapka kya objective hai isko attend karne ka? Yes, Kalpesh, aap bataiye. Kalpesh Shah, aap bataiye. Yes, sir. My name is Kalpesh Shah. Okay. And I have one YouTube channel called Kalp Shah GST Classes. Okay, very good. And we are into like coaching of CA courses as well as consultancy of CA, like GST return filing, export import related documentation. Very good, got it. And we have opened one website in just like Swiggy in food market or Ola in this cab market in this CA consultancy. There is one website vakilsearch.com which is very famous and which has also brought some venture funding. Aye, wow. Great. So we want to be like that. We want to achieve like that. We want to be like vakilsearch.com or legalrasta.com. Our website is legalsahayata.com. Got it. Got your point. Okay, great. And so since when you have started this website? Yes. Website ko start kare hue kitna time hua? Two years. Okay, it has been 2 years. Okay, great. So but we are not focusing on website because I don't know anything much about it, but I am focusing on YouTube only. Okay, got it. You are handling the YouTube part of the business. That is what you are saying, right? Yeah. Okay. Great. So again, I would like to tell you that you will learn minimum 5 things. Then what are the other options you have on top of YouTube to grow your GST and other advisory business, right? Okay. Yes. Rishil, please unmute your mic and let us know that. Yes. Yes, sir. Currently, I am in first year. Okay. And I am pursuing actuarial science. Okay. Very good. Main degree and BBS BCom. Okay. Very good. My main objective is to learn. I want to learn this thing from a few times, sir. Got it. I want to learn this because I know it is very necessary in today's time. Very good. How you get the idea about this field? Idea, sir. It's not that I have heard so much about this, and many of my cousins had done this previously. Okay. So I just want, and I just searched about the contents of this course and various things where it is helpful for me and anything. So in future, it can also help me when I will be in actuarial field or anything. It will help me a lot. Got it. Okay. Thank you, everyone. Let us start with the session. As I have told you everyone that you will learn minimum 12 things from this session. That is my commitment to you all, right? Ki bhi aapko minimum 5 se 10 cheez aap nahi yahan se seekh kar jaoge, right? The only thing you have to do is to attend this session till the end, right? Okay, so let us start. So first of all, jo basic cheez hamare dimag mein aati hai wo ye rehti hai ki bhai digital marketing ka future kyun humme bright lag raha, right? Why you think that digital marketing future is bright? कौन बताएगा मुझे आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि इसका फ्यूचर ब्राइट है? Yes? Can I
डिजिटલ માર્કેટિંગ માં સર અત્યારે બધું ડિજિટલી જ વધારે પડતું થવા લાગ્યું છે. તમે જોઈ શકો છો ફ્લિપકાર્ટ એમેઝોન એ બધા જ વધારે પડતા આગળ છે અત્યારે. જે રિટેલર્સ છે એ બધા બંધ એટલે એમ મંદીમાં છે અને ઓનલાઈન વાળા બહુ આગળ છે. અત્યારે નાયકા વાળે નાયકા વાળી લેડી કેવી રાતોરાત ખરોપતિ થઈ ગઈ આઈપીઓ લાવ્યા પછી. જેનો બી આપણે બિઝનેસમાં સક્સેસ જોઈએ છીએ બધા ક્યાંક ને ક્યાંક ડિજિટલ માર્કેટિંગ જોડે કનેક્ટેડ છે. ધેટ ઇઝ વોટ યુ વુડ લાઈક ટુ સે રાઈટ? યસ યસ કરેક્ટ કરેક્ટ. આઈ એમ ટોટલી એગ્રી વિથ યુ. ક્રિપ્ટોકરન્સી હોય કે પછી આ નાયકા હોય કે પછી ગમે તે પેટીએમ હોય, દે આર ઓલ કનેક્ટેડ વિથ ધ ડિજિટલ માર્કેટિંગ. ઓર યુ કેન સે દે આર કનેક્ટેડ વિથ ધ ડિજિટલી, રાઈટ? દે આર ડુઇંગ ધર બિઝનેસ, મેજોરિટી ઓફ ધ બિઝનેસ ડિજિટલી. સો યસ, યુ આર રાઈટ, યુ આર રાઈટ. સો ઓર તરી અગર હમે ઇસકો ઓર તરીકે સે બતાના હૈ તો હમ લોગ યે બોલ સકતે હૈ કે ભાઈ જો ઇન્ટરનેટ કો યુઝ કરને વાલે લોગ હૈ વો સિગ્નિફિકન્ટલી, એક તો જબ યે ડિમોનેટાઇઝેશન હુઆ થા તબ બડે થે और उसके बाद लॉकडाउन में सिग्निफिकेंटली यूजर्स बढ़ गए, राइट? उसका अगर बेसिक एग्जांपल लेना है तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि सुबह में उठ के हम लोग नॉर्मली सबसे पहले क्या करते हैं, व्हाट इज द फर्स्ट थिंग वी यूज्ड टू डू? व्हाट्सएप को देखते हैं, राइट? या इंस्टाग्राम को देखते हैं या फेसबुक को देखते हैं, राइट? व्हाट डज इट मीन कि भाई वी आर सो मच कनेक्टेड विद द सोशल मीडिया या सोशल नेटवर्किंग साइट्स दैट वी यूज्ड टू स्पेंड अराउंड 3 to 4 hours. एक सर्वे के अनुसार नॉर्मली 3 to 4 hours लोग स्पेंड करते हैं डिजिटल सोशल मीडिया में अपने दिन का, राइट? जो यंग जनरेशन है 18 to 25 या 24 एज ग्रुप या 15 to 24 एज ग्रुप, दे यूज टू स्पेंड अराउंड 3 to 4 hours ऑन द इंटरनेट, राइट? ऑन अ डेली बेसिस, राइट? तो ये सबसे बड़ा रीजन है कि कोई भी सेगमेंट में आप चले जाओ उसका जो टारगेटेड ऑडियंस है वो सबसे ज्यादा टाइम इंटरनेट स्पेंड करता है, राइट? वो बाइजू है या और कोई भी प्लेटफॉर्म है, यू विल फाइंड दैट दे हैव गॉट अ ह्यूज सक्सेस विद द हेल्प ऑफ डिजिटल, राइट? या डिजिटल मार्केटिंग, ठीक है? ओके, जो दूसरा है वो ये है कि अगर आपको छोटे स्केल पर अपना बिजनेस स्टार्ट करना है, राइट? तो नॉर्मली अगर आप समझ लो कि अगर आपको कोई भी दुकान या शॉप ओपन करनी है, सो इट टेक्स अ लॉट्स ऑफ कॉस्ट, राइट? जैसे कि इन्वेंटरी कॉस्ट है, राइट? आपको जो चीजें रखनी है या तो उसका जो किराया है, राइट? वो सारी चीज आपको उसकी जो कॉस्ट आती है, सपोज अगर आप एक अच्छे एरिया में आज ऑफिस स्टार्ट कर रहे हो, राइट? सपोज मोबाइल की दुकान ओपन कर रहे हो तो यू 50 to 60,000 तो उसकी रेंट ही होगी. उसके बाद आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल है, आपने जो बंदों को हायर किया है उसकी फीस है, तो वो सारी चीजें अगर आप मिलाते हो तो आराम से 1 lakh rupees पर मंथ हो जाते हैं. सो व्हाट डज इट मीन कि आप 1 rupee कमाओ कि ना कमाओ, दिस इज योर फिक्स्ड कॉस्ट, राइट? लेकिन अगर यही कॉस्ट को वो चीज आप ऑनलाइन मैनेज कर रहे हो तो आप आसानी से ये कॉस्ट को डिजिटल मार्केटिंग में इन्वेस्ट करके आपके टारगेटेड ऑडियंस तक पहुंच सकते हो, राइट? अगर मैंने 2015 में, राइट, आई हैव स्टार्टेड इन 2015 घर से इसको स्टार्ट किया था, राइट? और आज मेरे पास 1800 स्क्वायर फीट की ऑफिस है, राइट? सो आई डिड दिस ओनली विद द हेल्प ऑफ डिजिटल मार्केटिंग, राइट? डिजिटल मार्केटिंग ट्रेनिंग इज माई पैशन, राइट? एंड जो मेरा मेन काम है वो डिजिटल मार्केटिंग सर्विस का है, राइट? ओके, लेकिन एज अ डिजिटल मार्केटिंग ट्रेनर आपको ये फायदा है जो सीख रहा है कि मैं सिर्फ सिखाता नहीं हूं, मैं उसके साथ में मेरा जो मेजोरिटी ऑफ द टाइम है वो सर्विस देने में जाता है, राइट? सो उससे आपको कभी भी कोई क्वेरी होगी तो उसका आंसर मेरे पास होगा. क्यों? क्योंकि मैंने ऑलरेडी प्रैक्टिकली वो चीज पास्ट में की हुई है, right? So that is the benefit you will have and that you will realize at some point during this session only, right? Okay, so sabse pehla ye hai ki agar aapko digitally koi bhi business start karna hai to usme jo shuruaat mein investment hai wo bahut kam investment mein, maine mere ghar pe usko start kiya tha
और सिर्फ मैंने एक प्रोजेक्टर लाया, मेरी जो कॉस्ट थी वो सिर्फ एक प्रोजेक्टर थी, और वो प्रोजेक्टर लाने के बाद आई हैव गिवन ट्रेनिंग टू 17 स्टूडेंट्स, 17, राइट, और अराउंड मैंने 5 लाख रुपीज जनरेट किए थे, राइट. और उसके बाद यानी मैंने ये सोचा था कि अगर नेक्स्ट ईयर मैं जॉब छोड़ता हूँ और मेरी कोई भी रीजन से ये जो बिजनेस है नहीं चलता है तो आई डोंट हैव टू वरी बिकॉज आई हैव जनरेटेड सफिशियंट फंड फॉर माय राइट. तो मैं मेरी जो रूटीन एक्सपेंस है उसको मैं आसानी से टेक केयर कर सकता हूँ, ठीक है. दूसरा इसका जो रीजन है वो ये है कि कोई भी जो बायर है वो कोई भी लोकेशन से कोई भी समय पर इसको परचेस कर सकता है, डिजिटल, राइट. व्हाई डिजिटल फ्यूचर इज ब्राइट, उसका मैं आपको रीजन बता रहा हूं कि भाई आज 80% या 90% ऑफ द पीपल आर अटेंडिंग दिस सेशन राइट फ्रॉम देयर लोकेशन, राइट. आप अपने लोकेशन से इसको अटेंड कर रहे हो, राइट. तो ये विद द हेल्प ऑफ डिजिटल मार्केटिंग है, राइट, कि भी आप आपके लोकेशन पर भी इसको अटेंड कर सकते हो. तो इसी तरीके से आपकी कोई भी शॉप है, राइट, वेदर इट इज केक शॉप या आप कोई ऑनलाइन ट्रेनिंग करवा रहे हो या कोचिंग दे रहे हो, आप आपके लोकेशन पर भी बैठ के ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सकते हो, राइट. अगर आपकी मोबाइल शॉप है आपके एरिया में तो आपकी रीच कितनी होगी, मैक्सिमम 5 किलोमीटर के रेडियस में होगी, राइट, नॉट मोर देन दैट. बट अगर आप वही चीज Amazon या Flipkart पर बेच रहे हो तो आपकी रीच कितनी होगी, आपकी रीच कितनी होगी, पूरा इंडिया होगा, राइट, होल इंडिया इज योर टारगेटेड ऑडियंस इन दैट केस, करेक्ट. सो दैट इज द बेनिफिट ऑफ डिजिटल मार्केटिंग. दूसरी जो तीसरी चीज सामने आई है पर्टिकुलरली इन लॉकडाउन, कि आप कोई भी लोकेशन से इसको हैंडल कर सकते हो. हमने 1.5 साल या 2 साल ज्यादा घर पे काम किया है सारे एम्प्लॉय ने, और हमारा जो टर्नओवर था वो कंपेयर टू जब हम लोग वर्क फ्रॉम ऑफिस कर रहे थे उसे ज्यादा, राइट. व्हाई, बिकॉज ऑफ डिजिटल मार्केटिंग यू कैन एग्जीक्यूट योर वर्क एट एनी प्लेस एनी टाइम, और धीरे धीरे इसमें ऑटोमेशन जुड़ गया तो आप आपकी चीजों को भी कुछ हद तक ऑटोमेट भी कर सकते हो, राइट. कैसे ऑटोमेशन करना है वो मैं एक जो एग्जाम्पल आपको दिखाऊंगा. तीसरी जो चीज है आज की तारीख में डिजिटल मार्केटिंग सिखाने वाली इंस्टीट्यूट्स जो है वो बहुत कम है, राइट. जो अभी यूनिवर्सिटीज देख लो, गुजरात यूनिवर्सिटीज है या सरदार पटेल यूनिवर्सिटीज है या अगर आप सौराष्ट्र यूनिवर्सिटीज की बात करो तो उसमें अभी ये कोर्स हाल ही इंट्रोड्यूस हुआ है. सो जानने वाले लोग बहुत आज के दिन में कम है, और इसकी जो डिमांड है, राइट, इसको जो और हर एक कंपनी, राइट, जैसे अभी जो डॉक्टर सुथार थे उन्होंने बताया कि भाई आप सब लोग जो ड्रग्स लेते हो वो दे यूज टू अप्रूव इट. उसी तरीके से जब मैं BNI के एक सेशन में गया था, राइट, आप में से कई लोगों ने, BNI एक ऑर्गेनाइजेशन है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, तो उसमें उन्होंने पूछा कि आप क्या करते हो, तो मैंने एक ही लाइन बोली थी कि आपके जितने लोग आप बैठे हो, राइट, वो सबको मैं हेल्प कर सकता हूँ, ऐसा मेरा बिजनेस है, राइट. आई कैन हेल्प एनीबडी, राइट. वो अगर एक सेल्फ एम्प्लॉयड है या उसकी 200 लोगों की कंपनी है. डिजिटल मार्केटिंग ऐसी चीज है जिसको जो सभी लोगों को आप हेल्प कर सकते हो, राइट. तो मैं आपको आगे एग्जांपल उसका दिखाता हूं कि किस तरीके से आप आज के सेशन में भी 4 या 5 चीज सीख के आप हेल्प कर सकते हो, राइट. सो ये है कि डिमांड और सप्लाई का गैप बहुत है, और ये गैप इसलिए है क्योंकि सभी इंडस्ट्रीज वाले लोगों को वो खुद अपना बिजनेस कर रहा है अकेले या उसके पास टीम है, अगर उसको डिजिटल मार्केटिंग पता है तो वो अपने बिजनेस को अच्छी तरीके से नेक्स्ट लेवल तक लेकर जा सकता है. उसके बाद ऑल ओवर द वर्ल्ड मैं आपको इसका एक क्लासिक एग्जांपल देता हूं कि अगर आप कोई भी इंजीनियरिंग या और कोई भी जगह पर या तो फिर आप डॉक्टर MBBS या MD करके कोई भी जगह पर गए हो तो आपको वहां पर जाकर उसकी एग्जाम देनी पड़ेगी, राइट. यू नीड टू गिव द एग्जाम, राइट, एंड देन ओनली यू विल बी एबल टू
start your work there. लेकिन डिजिटल मार्केटिंग एक ऐसी फील्ड है कि जहां पर गूगल है वो सब जगह पर एक है, राइट? फेसबुक का यूआई एंड उसका फंक्शनिंग सब जगह पर एक है, यूट्यूब का यूआई दैट इज यूजर इंटरफेस और उसका फंक्शनिंग सब जगह पर एक है. मानी इसको सीख के आपको अगर वहां की लैंग्वेज आती है, राइट, तो आप वहां पर जाकर आराम से अपना बिजनेस या जॉब कर सकते हो. जैसे कि यहाँ पर यूएस है, तो यूएस में एवरेज जिसको डिजिटल मार्केटिंग में 4 से 5 साल का एक्सपीरियंस है वो आराम से 68,000 मानी अप्रोक्सीमेटली 5,500 रुपीज चर्न कर सकता है ईयरली, विच इज वेरी हैंडसम अमाउंट, राइट? तो आप, ये यूएस का है, तो अगर आप इसको सीख के बाहर भी जाते हो तो आपको आसानी से, बिलीव मी, जॉब मिल जाएगी. दूसरा सिनारियो ऑस्ट्रेलिया का है, राइट? सो इफ यू आर प्लानिंग टू माइग्रेट टू द ऑस्ट्रेलिया, यू कैन सी दैट यू कैन एक्सपेक्ट अराउंड 7,000 ऑस्ट्रेलियन डॉलर सैलरी, राइट, इफ यू नो दिस प्रॉपरली. क्यों? सेम रीजन. कोई भी बिजनेस है उसको डिजिटल मार्केटिंग की जरूरत है आज के टाइम में. वो खुद कर रहा है, 50 लोगों की कंपनी है, 100 लोगों की कंपनी है कि 1,000 लोगों की कंपनी है, ठीक है? उसके बाद कनाडा हॉट फेवरेट, सब लोगों को पता है, 10 में से 6 बच्चे कनाडा जाते हैं आज सीखने के लिए. तो यू विल फाइंड सिमिलर सिनेरियो हियर एज़ वेल, राइट? आपको यहां पर भी अच्छी सैलरी मिल सकती है. तो कहने का ये मतलब है कि अकेली ऐसी फील्ड है कि जिसमें आपको वहां पर जाकर कोई भी चीज एडिशनल नहीं पड़ी है तो भी आपके पास वहां पर जॉब के लिए अपॉर्चुनिटी है. आप कोई भी देख लो, अगर आपने कोई भी इंजीनियरिंग किया है डायरेक्टली आप वहां पर काम नहीं कर सकते. यू मस्ट हैव टू कंप्लीट सर्टेन एग्जाम्स, ओनली देन दे कंसीडर यू एलिजिबल. लेकिन अगर आप यहां पर गूगल एक्स के सर्टिफाइड हो या फेसबुक के सर्टिफाइड हो या तो और कोई भी गूगल एनालिटिक्स के सर्टिफाइड हो तो आप आसानी से वहां पर जाकर जॉब कर सकते हो और कोई भी एडिशनल कोर्स को लिए बगैर. सो दैट इज द रीजन दैट इट्स फ्यूचर इज वेरी ब्राइट, राइट? ठीक है, ओके, चलो नेक्स्ट. सो टॉप 10 रीजन, और कौन से रीजन है? सो जैसे मैंने बताया कि डिजिटल मार्केटिंग की डिमांड बहुत ज्यादा है. सपोज हम लोग naukri.com पर जाते हैं, राइट, हमें से ज्यादातर लोग यहां से हम लोग क्रॉस चेक कर सकते हैं कि इसकी डिमांड क्या है इंडिया में. ये जो हमने बात की वो सारी बाहर की बात की, यहां पर क्या डिमांड है. तो यहां पर आप देख सकते हो, यहां पर मैं लिखता हूं डिजिटल मार्केटिंग, ठीक है, और यहां पर मैं लोकेशन में इंडिया लिखता हूं पहले, राइट, जस्ट टू मेक यू अवेयर दैट व्हाट इज द डिमांड इन इंडिया, राइट. आप देख सकते हो आज के दिन में 1,45,000 वैकेंसीज ओपन है इन द केस ऑफ डिजिटल मार्केटिंग इन इंडिया, राइट. मानी एक लाइन में अगर हम लोग बोले तो अगर आपकी डिजिटल मार्केटिंग में एक्सपर्टीज है तो आपको तय करना है कि आपको कहां पर जॉब करनी है. रादर सामने वाला तय करेगा कि आपको लेना है कि नहीं लेना. दिस इज द डिमांड इन करंट सिनेरियो. अगर आप अहमदाबाद की बात करो, राइट, इफ यू वुड लाइक टू, इफ यू डोंट वॉन्ट लाइक टू माइग्रेट from other place to other place, then you can see that India में अहमदाबाद में digital marketing को जानने वाले approximately आज के दिन में 5,776 vacancies available. तो आप इसमें से 10 लोगों को भी contact करोगे तो आप आराम से एक job आपको मिल जाए, आराम से, right? The only thing you need is the, आपको digital marketing properly आना चाहिए. The only thing is that आप देख सकते हो पहले जो company है वो इंजीनियरिंग की कंपनी है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इसी इंजीनियरिंग की कंपनी है. जो दूसरी कंपनी है वो है रामेश्वर इंफ्रा, राइट, तो वो हो सकता है कि रियल एस्टेट के रिलेटेड कंपनी हो, राइट. तो कहने का ये मतलब है कि सभी फील्ड में इसकी जरूरत होती है, ये फार्मा की है. सो कहने का ये मतलब है कि आप कोई भी लाइन से जुड़े हुए हो, अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग पता है सो यू कैन definitely have a prospect
राइट, बेटर प्रोस्पेक्ट फॉर यू, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, अभी आपको एक काम करना है, ये सेशन के बाद ये पूरे सेशन का रिकॉर्डिंग हम आपके आपके लिए भेजेंगे, और उसके साथ पहला SEO का लेक्चर, गूगल एड्स का लेक्चर और सोशल मीडिया का लेक्चर भी उसके साथ में भेजेंगे। सो यू जस्ट हैव टू डू इज, आपको ये फॉर्म ओपन करना है, राइट, आई एम सेंडिंग यू दिस फॉर्म वाया जूम चैट, राइट, एंड जस्ट फिल इट, राइट। आप सबको मैं यहां पर भेजता हूं, आप ये फॉर्म को फिल कर दो ताकि हमारे पास आपकी जो डिटेल्स है ये फॉर्म आपको मिलेगा, जिसमें आपको आपका नाम लिखना है, राइट, आपका कॉन्टेक्ट नंबर, व्हाट्सएप नंबर एंड आपका ऑब्जेक्टिव क्या है। ये व्हाट्सएप नंबर पर आपको कल तक ये पूरा रिकॉर्डिंग, पहला SEO का लेक्चर, गूगल एड्स का लेक्चर और सोशल मीडिया का लेक्चर हम इसके ऊपर आपको भेज देंगे, ठीक है। और इन फ्यूचर भी अगर कोई भी चीज हमारे पास आती है तो हम आपको यहां से भेज देंगे, राइट। यू जस्ट हैव टू फिल दिस फॉर्म। आप तो कैसे करोगे, जूम पर, अभी आप जूम पर हो है ना, हो ना, तो बस आपको वहां से मिल जाएगा, आप दोनों का फिल कर दो, राइट। तो प्लीज फिल आउट, और जैसे ही आप फिल करते हो प्लीज शो मी थम्स अप इन द चैट बॉक्स सो दैट आई कैन कम टू नो दैट यू हैव फिल दिस फॉर्म, right, whosoever fill this form kindly do the thumbs up in the chat box। मैं 2 मिनट रुकता हूं, 2-3 मिनट आप प्लीज आपका जो डिटेल्स है वो फिल कर दीजिए, ताकि फ्यूचर करस्पॉन्डेंस में हम लोग आपको जो भी एनहांसमेंट है वो आपको भेज सकते, दैट इज द गोल, राइट। किसी को कोई क्वेरी है तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं 3-4 मिनट इसके लिए रुकता हूं। ओके, थैंक यू डॉक्टर चेतन। ओके, हितेश ने कंप्लीट कर दिया है, कल्पेश शाह ने इसको फिल कर दिया है, डॉक्टर चेतन सुथार ने इसको कंप्लीट कर दिया है, राहुल ने कर दिया है, ग्रेट। यस प्लीज आप फटाफट कर दीजिए, तो हमारे पास ओके, तो आप उसमें लिख दो ना, जो जूम है ना, जूम की चैट, उसमें। सर आमां आपने कोर्स अटेंड करिए तमारो, ओके, તો આમાં અમારા બિઝનેસમાં હું છું અને મારી વાઈફ 2 જણ છે અત્યારે, તો ઓકે હું CA નું કરું અને એક કંપની સેક્રેટરી, તો એક સાથે 2 જણ અટેન્ડ કરી શકે કે 2 અલગ અલગ સબસ્ક્રિપ્શન આપો, કારણ કે અમારું બિઝનેસ તો એક જ છે। હા, તમે અત્યારે ફોર નાઉ જસ્ટ ગીવ અસ 1 નંબર, રાઈટ, તમારે 2 કરવું હોય તો પણ, તો તમારા બંને નંબર પર બધી ડિટેલ્સ અમે લોકો મોકલી દઈશું, એટલે તમારે ફોરવર્ડ નહીં કરવી પડે, અને તમને આ ફીલ કરતા 2 મિનિટ થશે, એટલે તમારે 2 વાર કરવી હોય તો બી ઇટ ઇઝ પરફેક્ટલી ફાઈન। અત્યારે તો એ અત્યારે સુવે છે, એ અત્યારે તો નહીં અહીંયા, તો આજે કોર્સ કરવાનો એની વાત કરું, હા કા ચાલશે, એનું આપણે પછીથી લાસ્ટ માં ડિસ્કસ કરીશું। डिजिटल मार्केटिंग सैलरी इन ऑस्ट्रेलिया, सिंपल, यू जस्ट हैव टू सर्च हियर एंड यू विल फाइंड, यहाँ तुमने पे स्केल देखा, पे स्केल कोई पण डेटा मारा करणार नाही, राईट।
रेफरेंस जो भी मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि मैं चीजें जो भी चीजें दिखाऊंगा वो थर्ड पार्टी ऑथेंटिक सोर्स से ही दिखाऊंगा राइट ताकि उसकी ऑथेंटिसिटी हो ऐसा नहीं होना चाहिए कि भी वो जो मैं बता रहा हूँ वो ऑथेंटिसिटी ना हो उसकी राइट इसीलिए मैंने जो अपॉर्चुनिटी दिखाई है वो जो फेमस वेबसाइट है वहां से ही दिखाई राइट तो यहाँ से आपको कोई भी ये जो ऑस्ट्रेलिया लिखा है उस तरीके से आप कोई भी कंट्री का इंडिया पे लिखोगे तो यहाँ पर मिल जाएगा क्लियर फ्रेंड्स अगर सब लोगों ने फील कर दिया है ओके ग्रेट थैंक यू यस थैंक यू बिजनेस न्यूज सोहिल शाह विराट शाह ओके फ्रेंड्स तो अगर सब लोगों ने फील कर दिया है तो लेट मी मूव अहेड राइट जिन लोगों ने नहीं किया है प्लीज नोट दैट प्लीज फिल इट आउट अदरवाइज यू विल नॉट बी एबल टू गेट द डिटेल्स व्हिच वी आर सपोज टू सेंड एट द एंड ऑफ द सेशन ठीक है ओके चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं तो इसमें भी डिजिटल मार्केटिंग में भी बहुत सारी आप बोल सकते हो कि ब्रांचेस है राइट पहले था आज से 10 साल पहले जब मैंने इसको शुरू किया था तो ऐसा था कि भाई डिजिटल मार्केटिंग में सिर्फ एसईओ अकेला ही था लेकिन आज एक ऐसी सिचुएशन है कि अगर आपकी एनालिटिकल स्किल अच्छी है तो आप गूगल एनालिटिक्स में जा सकते हो या गूगल एड्स में अपना करियर बना सकते हो डेटा साइंस में बना सकते हो अगर आपकी क्रिएटिव स्किल अच्छी है तो आप सोशल मीडिया में जा सकते हो अगर आपकी राइटिंग स्किल अच्छी है तो आप कंटेंट राइटर बन सकते हो राइट और अगर आपकी डेटा को ढूंढने की और डेटा को लाइव करने की कैपेबिलिटी ज्यादा है तो आप एसईओ में जा सकते हो राइट सो द थिंग इज दैट कि आज के दिन में ऐसा नहीं है कि आपको ये पर्टिकुलर चीज में इंटरेस्ट है तो ये फील्ड में आप आपकी करियर नहीं बना सकते आपकी जो स्किल है उसके अनुसार सभी अलग अलग डिपार्टमेंट इसमें अवेलेबल है जैसे आज से 20 साल पहले अगर हमें कुछ भी होता था तो हम लोग डॉक्टर के पास एमबीबीएस के पास जाते थे या एमडी के पास जाते थे लेकिन आज देख रहे हो कि भाई आंख के डॉक्टर अलग है नाक के डॉक्टर अलग है डेंटिस्ट अलग है राइट सो उस तरीके से धीरे धीरे जैसे ये फील्ड आगे ग्रो हो रही है ज्यादा मैच्योर हो रही है वो सिनारियो में आप आपके इंटरेस्ट के अनुसार आपकी स्किल सेट के अनुसार इसमें अलग अलग डिपार्टमेंट में आपकी करियर बना सकते हो ठीक है ओके फ्रेंड्स ओके उसके बाद आप इसको सीख के शुरू में राइट उसके बाद स्काई इज द लिमिट है मैंने अपना ही एग्जांपल इसलिए दिया था आपको कि पहले आज से 2015 में आई हैव स्टार्टेड दिस एट माय होम एंड टुडे आई हैव 25 एम्प्लॉय वी आर गूगल पार्टनर राइट और मेरे पास 1800 स्क्वायर फीट की ऑफिस है दिस इज माय ओरिजिनल वेबसाइट विथ विच आई यूज टू गिव डिजिटल मार्केटिंग सर्विस राइट यहां से हम लोग डिजिटल मार्केटिंग की सर्विस प्रोवाइड करते हैं एंड वी आर गूगल पार्टनर सो कहने का यह मतलब है कि यू कैन ट्रस्ट ऑन अवर वर्ड्स बिकॉज गूगल इज सेइंग दैट वी आर हम गूगल के पार्टनर है तो आप ट्रस्ट कर सकते हो दैट इज द पॉइंट सो कहने का यह मतलब है कि आप आसानी से इसमें ग्रो कर सकते हो तो सबसे पहला जो ऑप्शन है अगर आपको इसको सीख के freelancing is your goal then you can freelancer is one of the website from where you can grab the project right aap yahan se aap dekh sakte ho ki iska alag alag logo ne apni requirement rakhi hai right alag alag logo ne kya rakha hai apni requirement rakhi hai aur wo requirement ke anusar aap yahan par uske upar bid kar sakte ho aur agar unko आपने जो रिक्वायरमेंट उन्होंने जो रिक्वायरमेंट दी है और आप जो प्रॉमिस कर रहे हो वो दोनों मैच होगी तो दे आर गोइंग टू हायर यू और इसमें से आप ज्यादा नहीं 3 जॉब भी अगर कंप्लीट कर दोगे राइट 1 महीने में तो आप आसानी से 25-30,000 INR रन कर सकते हो आराम से लेकिन यहां पर आप अकेले नहीं हो जो बीड करेंगे आपके साथ कई लोग हैं तो आपको जो चीज करनी पड़ेगी वो है आपको इसमें एक्सपर्टीज लानी पड़ेगी और वो एक्सपर्टीज लाने के लिए आपको ट्रेनिंग और मिनिमम 1.5 से 2 साल का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस चाहिए अदरवाइज यू विल नॉट बी एबल टू गेट द एक्सपर्टीज विथ विच यू कैन गिव द अश्योरेंस और यू आर कॉन्फिडेंट दैट यू कैन सेटिस्फाई द रिक्वायरमेंट ठीक है तो ये एक वेबसाइट है तो आप देख सकते हो कि अगर इसका
$1,092 की बीड है, तो आप आसानी से इसको अगर INR में भी कन्वर्ट करोगे तो 70,000 या 75,000 के बीच में इसकी निकलेगी। तो आप एक महीने में अगर एक भी काम ऐसा कर लेते हो तो आपको आसानी से 20,000 तो आप मिनिमम आसानी से इसमें से चर्न कर सकते हो। ठीक है, क्लियर? ओके, नेक्स्ट दूसरा जो वेबसाइट है अपवर्क करके है, दिस इज दी अनदर वेबसाइट फ्रॉम वेयर यू कैन गेट द जॉब। सो आप देख सकते हो कि आज के दिन में SEO के लिए, राइट, जिसको SEO पता है, वैसे 15,000 प्लस जॉब्स अवेलेबल है। जैसे कि ये $300 की है, ये $600 की है, हायरिंग फॉर वेब डिजाइन टीम लीड, राइट, ये अप्रोक्सीमेटली है लेस देन 30 आवर्स पर वीक है, राइट। तो आप यहां से, द पॉइंट इज दैट कि यहां से आसानी से आप दो या तीन काम करके भी आसानी से 20,000 प्लस फ्रीलांसर के तौर पर अर्न कर सकते हो, राइट। और ये सारे डेटा ऑथेंटिक वेबसाइट के रियल टाइम डेटा है, तो आप इससे आपके साइड से भी चेक करके इसको अप्लाई कर सकते हो। दूसरा फाइवर आर, सो ये जो फाइवर आर है ये रिवर्स मॉडल है फ्रेंड्स। इसमें क्या था, अपवर्क और फ्रीलांसर में आपको अप्लाई करना, जो एम्प्लॉयर है वो अपनी रिक्वायरमेंट रखता है और एम्प्लॉय उनको कॉन्टेक्ट करता है। इसमें उल्टा है, एम्प्लॉय नहीं तो जो काम करने वाला बंदा है वो अपनी प्रोफाइल क्रिएट करता है और जिसको जरूरत है वो उसको सामने से कॉन्टेक्ट कर रहा है। समझ रहे हो आप, यू आर गेटिंग माई पॉइंट? तो आप यहां पर छोटी भी चीज अगर सीखते हो, लेकिन इसका फायदा क्या है, अगर पूरा डिजिटल मार्केटिंग में आपकी एक्सपर्टीज नहीं है लेकिन सिर्फ एक पर्टिकुलर चीज में आपकी एक्सपर्टीज है तो आप उसके लिए भी यहां पर प्रोफाइल बना सकते हो। जैसे कि अगर आपको गूगल माई बिजनेस को कैसे प्रमोट करना है उसकी एक्सपर्टीज है, या तो आपको सिर्फ फेसबुक में कैसे प्रमोशन करना है उसकी एक्सपर्टीज है, तो उसको भी लेकर आप यहां पर आपकी प्रोफाइल बनाकर उसको आगे लेकर जा सकते हो, यहां से आप पैसे बना सकते हो, राइट। ठीक है, एंड लास्ट, राइट, अगर आपको जॉब करनी है जो शुरू में आपको करनी पड़ेगी, तो जैसे मैंने बताया आप अहमदाबाद में ही आज के दिन में SEO को जानने वाले 609 अप्रोक्सीमेटली वैकेंसीज आज के दिन में अवेलेबल, राइट। सो आप आसानी से यहां पर आपको जॉब मिल जाएगी, कहने का एक ही मतलब, ठीक है, ओके। तो यहां पर मैंने आपको अलग अलग ऑथेंटिक सोर्स से ये बताया कि किस तरीके से आप ये सारी जगह से आसानी से काम लेकर पैसे कमा सकते हो ये सीख के, ओके। नेक्स्ट, अगर आपका बिजनेस अगर आपको ग्रो करना है तो कैसे कर सकते हो, तो सबसे पहला है गूगल लोकल बिजनेस। मैं आपको इसको एक क्लासिक एग्जांपल से आपको इसका आइडिया देता हूं कि मेरे घर के सामने एक एसी रिपेयर करने वाला बंदा है, राइट, दैट पर्सन यूज्ड टू डू द एसी रिपेयरिंग बिजनेस। तो उसने आज से 5-6 साल पहले वो मेरे घर पे आया था और उसने बहुत अच्छी एसी की सर्विस की थी। उसको मैंने उस टाइम पे कॉम्प्लीमेंट के तौर पर उसका लिस्टिंग यहां पर करके दिया गूगल माई बिजनेस में कि भाई तू अच्छा काम कर रहा है तो तेरा ग्रोथ होना चाहिए, तो मैंने एज अ कॉम्प्लीमेंट के तौर पर उसको करके दिया था। आज के दिन में अगर आप सर्च करोगे एसी सर्विस रिपेयरिंग मणिनगर, राइट, उसका गोपी एसी सर्विस करके नाम है, तो आपको उसको सबसे पहले यहां पर मिलेगा, राइट। समझ रहे हो, आया, यू मैनेज दिस बिजनेस प्रोफाइल। आप बिलीव नहीं करोगे, अभी तो उसकी डाउन सीजन चल रही है लेकिन समर में इसके पास इतना काम होता है कि उसके पास मैं फोन करता हूं तो भी कई बार टाइम नहीं होता है सर्विस रिपेयर करने के लिए, एसी की सर्विस करने के लिए। इससे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है पता है आपको, ये फ्री है, यू डोंट हैव टू पे एनीथिंग टू क्रिएट योर लिस्टिंग हियर। मैंने कैसे की थी उसको मैं बताता हूं, साइन इन, राइट, यहां पर मैं गोपी से सर्च करूंगा, यू विल फाइंड इट,
राइट, यहाँ पर अगर मैं इनसाइट में चला जाऊंगा तो यू विल बी एबल टू फाइंड कि मैंने उनको, देख रहे हैं आप अप्रोक्सीमेटली लास्ट वन मंथ में 1053 सर्च में उनकी प्रेजेंस दिखी, राइट, तो यहां से उनको बिजनेस मिलता है। 18 लोगों ने कॉल किया है इतने डाउन टाइम में भी, राइट, क्वार्टरली हम लोग देखेंगे तो हमें ज्यादा पिक्चर क्लियर होगा। 94 लोगों ने उनको कॉल किया है और 13 लोगों ने उनकी वेबसाइट को ज्यादातर लोग ऐसी सर्विस के लिए कॉल करके ही अपॉइंटमेंट बुक करते हैं, राइट। तो 3 महीने में अगर आप 90 दिन गिनो तो 1 दिन का उनको 1 कॉल से ज्यादा कॉल आया है यहां से, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज विदाउट स्पेंडिंग अ सिंगल मनी, राइट, सिंगल बक स्पेंड करे बगैर उनको यहां से मिला, राइट। और इससे पहले वो जस्ट डायल पे, इससे पहले वो जस्ट डायल पे 1 महीने के 10,000 रुपए स्पेंड करता था, और अभी फ्री में उसका जस्ट डायल के ऊपर आ रहा, राइट। सो कहने का मतलब है कि गूगल माई बिजनेस इज सच अ फैंटास्टिक फीचर्स प्रोवाइडेड बाय द गूगल फॉर द लोकल बिजनेस। ये किसके लिए काम करेगा? लोकल बिजनेस के लिए काम करेगा। लोकल बिजनेस का मतलब क्या है? जो बिजनेस में आप सर्विस आपके लोकेशन पर प्रोवाइड करते हो उसको लोकल बिजनेस कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल रेस्टोरेंट, डॉक्टर, राइट, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन, मोबाइल सर्विस, कोई भी टाइप की जो लोकल सर्विस है वो सारी सर्विसेज लोकल माई गूगल माई बिजनेस के अंदर या लोकल बिजनेस के अंदर फॉल्स होगी। अगर आप यहां पर सर्च करोगे डिजिटल मार्केटिंग कंसल्टेंट इन अहमदाबाद, राइट, तो यहां पर आपको मिलेगा चिराग शाह, राइट, और यहां का एड्रेस। अगर आप सर्च करोगे डिजिटल मार्केटिंग कंपनी अहमदाबाद, आपको शाउट नाइट नंबर 1 दिखेगी। सो दिस इज द प्लेस फ्रॉम वेयर आई यूज्ड टू गेट लॉट्स ऑफ बिजनेस, राइट। यहां से मुझे ज्यादा से ज्यादा काम मिलता है, ठीक है, ओके। सो और ये आप सभी आसानी से, आपको कुछ नहीं करना है, गूगल पर जाकर गूगल माई बिजनेस टाइप करना है, कितना आसान है, दैट इज व्हाट आई एम शोइंग यू। यहां पर ये टाइप करना है और यहां पर जाकर जो पहला लिस्टिंग आया ना फ्रेंड्स, यहां पर क्लिक करके यहां पर साइन इन करना। आप आपके जीमेल एड्रेस से यहां पर साइन करके आपकी लोकेशन ऐड करके आपके फोटोज ऐड करके आप आपकी बिजनेस को लिस्टिंग को लाइव कर सकते हो। इसमें पोस्टकार्ड से वेरिफिकेशन होगा, यू विल रिसीव द पोस्टकार्ड फ्रॉम गूगल एंड वंस यू विल एंटर द पिन प्रोवाइडेड इन द गूगल पोस्टकार्ड योर लिस्टिंग विल बी लाइव, ठीक है, राइट। दिस इज हाउ इट इज। टॉप में कैसे लाना है वो मैं ट्रेनिंग में सिखाऊंगा, राइट। लिस्टिंग कैसे लाइव करना है दैट यू विल डू इट योरसेल्फ, ठीक है, ओके। सो दिस इज हाउ इट इज। आप फेसबुक, आप और क्या कर सकते हो फ्रेंड्स, तो फेसबुक पर अपना पेज बना सकते हो। अगेन अगर आपका B2C दैट इज बिजनेस टू कंज्यूमर है आपका बिजनेस मॉडल, सो फेसबुक एंड इंस्टाग्राम इज द राइट प्लेटफॉर्म फॉर यू। अगर आपका बिजनेस मॉडल में टारगेटेड ऑडियंस बिजनेस टू बिजनेस है, यू शुड गो विथ लिंक्डइन, राइट। लिंक्डइन प्रोफेशनल नेटवर्क, लिंक्डइन क्या है फ्रेंड्स, प्रोफेशनल नेटवर्क, मानी आप प्रोफेशनली जो भी आपके अचीवमेंट, राइट, जैसे कि आपके कितने क्लाइंट्स है, आपको कोई केस स्टडी पब्लिश करनी है, आपको किसी का इंटरव्यू रखना है, तो यू शुड गो विथ हियर। और फॉरेन में जो डेवलप कंट्रीज है उसमें लोग हायरिंग के लिए लिंक्डइन का इस्तेमाल करते हैं, राइट। उसमें आपको रिज्यूम सेंड नहीं करना है, योर लिंक्डइन प्रोफाइल इटसेल्फ इज योर रिज्यूम, राइट। आपकी लिंक्डइन की प्रोफाइल ही आपका रिज्यूम है और वो ज्यादा ऑथेंटिकेट है। क्यों ज्यादा ऑथेंटिकेट है? क्योंकि सामने वाला, मैं यहां पर आपको आगे दिखाता हूं मेरी लिंक्डइन की प्रोफाइल, यू विल गेट रियलाइज व्हाई इट इज मोर ऑथेंटिकेट देन योर रिज्यूम, ठीक है। तो कहने का ये मतलब है कि अगर आज आपको आपका बिजनेस प्रमोट करना है तो एक तरीका मैंने बताया गूगल माई बिजनेस, जिसमें आप फ्री में लिस्टिंग करके आपका प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हो। दूसरा है फेसबुक
एंड इंस्टाग्राम, अगर आपका टारगेटेड ऑडियंस कंज्यूमर है और उसकी एज ग्रुप 25 से लेकर 40 है या 50 की एज ग्रुप है, तो यू शुड गो विद द फेसबुक, फेसबुक आपके लिए सही प्लेटफॉर्म। लेकिन अगर आपका टारगेटेड ऑडियंस 18 B2C है, माने बिजनेस टू कंज्यूमर है, और अगर आप आपके टारगेटेड ऑडियंस की एज ग्रुप 18 से लेकर 18 से लेकर 30 है, 30, यू शुड गो विद इंस्टाग्राम। अगर आपका बिजनेस B2B है, माने बिजनेस प्रोफेशनल्स के लिए टारगेट कर रहे हो, तो आपको आपका लिंक्डइन पेज क्रिएट करना चाहिए। और अगर आपकी ज्वेलरी है, रेस्टोरेंट है, राइट, उस टाइप की अगर आपकी बिजनेस है, तो आप पिंटरेस्ट पर और इंस्टाग्राम पर फोकस करो। पिंटरेस्ट इज बेसिकली इमेज शेयरिंग प्लेटफॉर्म, राइट? व्हाट पिंटरेस्ट इज, इमेज शेयरिंग प्लेटफॉर्म। और अगर आप पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है और उसमें अगर आप काम करना चाहते हो, तो ट्विटर इज द राइट प्लेटफॉर्म। ठीक है, क्लियर? अगर आप आपकी प्रोडक्ट को B2C आपका बिजनेस मॉडल है और अगर आप सेल करना चाहते हो, तो Amazon और Flipkart पर आप बना सकते हो, राइट? लेकिन यू आर नॉट द ओनली वन हु आर सपोज टू सेल द प्रोडक्ट्स। तो यहां पर आप क्या कर सकते हो फ्रेंड्स, आपकी प्रोडक्ट को कैसे टॉप में लाना है Amazon पर, आपकी प्रोडक्ट ज्यादा बिके उसके लिए क्या एनहांसमेंट करना है, वो हम लोग आगे देखेंगे। ठीक है, और अगर आपका B2B का बिजनेस है, जैसे ट्रेडिंग का बिजनेस है, तो आप ट्रेड इंडिया है, इंडिया मार्ट है, अलीबाबा, ऊपर भी आप आपकी लिस्टिंग को बना सकते हो। और ये बहुत आसान है, मैं आपको बेसिक चीजें सिखाऊंगा कि आप आपकी लिस्टिंग को बनाते वक्त कौन से कीवर्ड को चूज करना है, टाइटल में क्या रखना है, डिस्क्रिप्शन में क्या रखना है, इमेज कैसी रखनी है, कॉल टू एक्शन कैसी रखनी है, वो चीज मैं आपको बताऊंगा, ताकि आपकी लिस्टिंग से आपको ज्यादा कन्वर्जन रेट मिले। ठीक है, ओके। और कैसे आप आपका बिजनेस ग्रोथ कर सकते हो, आपकी वेबसाइट बनाओ। हम पूरे कोर्स में आपको ये सिखाएंगे कि कैसे आप आसानी से कम खर्चे में गुड लुकिंग वेबसाइट अपने आप बना सकते हो। और अगेन मैं रिपीट करता हूं, कैसे आप आसानी से कम खर्च में अपने आप गुड लुकिंग वेबसाइट बना सकते हो, राइट? सो दैट यू विल लर्न फ्रॉम द ट्रेनिंग, राइट? That I will going to let you know in the training, right? जैसे कि Wix है, Wix.com, तो Wix से आप website बना सकते हो। ठीक है, यहां से आप website, लेकिन professional और good looking website जो आपको business दे और ranking में फायदा करे, वो हम लोग Wix का इस्तेमाल कैसे करके बना सकते हैं, वो हम लोग देखेंगे। ठीक है, clear? So this is how you can grow your business with the help of or by learning digital marketing. Okay. Okay. At the end of the course, अगर ये आप course करते हो, तो आप में क्या क्या value addition होगी? At the end of the course, what are the value additions you can expect? तो सबसे पहले आप ये सीखोगे कि Google पर आपकी वेबसाइट को टॉप में कैसे लाना है, दैट इज नंबर वन। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि अगर आप सर्च करते हो यहां से डिजिटल मार्केटिंग कंपनी इन अहमदाबाद, तो आपको यहां पर मिलेगा कि शाउट एंड आई इज हियर नंबर वन एंड हियर ऑल्सो नंबर। यहां से हमें क्या फायदा होता है, मैं आपको सिंपल दिखाता हूं, दैट इज व्हाट आई वुड लाइक टू शो। लास्ट 30 डेज में मुझे 42 लीड्स मिली है। कितनी लीड्स मिली है फ्रेंड्स? 42। अगर 42 में से मैंने 3 लीड को भी क्लोज कर दिया, सो आई कैन एक्सपेक्ट मिनिमम 2 लाख INR रेवेन्यू, राइट? आई कैन एक्सपेक्ट मिनिमम 2 लाख INR रेवेन्यू फ्रॉम द
लिस्टिंग, और ज्यादातर लीड मुझे कहां से मिली है, गूगल लिस्टिंग और गूगल ऑर्गेनिक, देख रहे हो आप, जो 26 अप्रोक्सीमेटली 45% ऑफ द लीड आई हैव रिसीव्ड फ्रॉम द फ्री, दैट इज गूगल ऑर्गेनिक एसईओ. क्लियर. दूसरा, आप किस तरीके से आपकी वेबसाइट को पेड मार्केटिंग में प्रमोट कर सकते हो, राइट, वो है गूगल एड्स. Right, we are Google partner, that I have already told you in the beginning. हम लोग approximately 50 project handle करते हैं in Google Ads. At a time, मेरे पास team है ना 25 लोगों, मैं खुद नहीं handle करता. Right, these all are the project we used to handle. Right, ये सारे project हैं जिसको हम लोग handle करते हैं. ठीक है, तो यहां पर सपोज ट्रेनिंग इन एसईओ की अभी हम लोग ऐड चला रहे हैं, राइट, यहां से आप देख सकते हो कि हमने जो कैंपेन बनाया है, राइट, कि अगर कोई बंदा गूगल पर डिजिटल मार्केटिंग एकेडमी के लिए सर्च करता है तो हमारी ऐड दिखनी चाहिए, राइट, यहां पर आपको दिखेगा, राइट, ठीक है, और कैसी एड दिखती है, इस तरीके से एड दिखती है, इस तरीके से, दिस इज हाउ यू विल बी एबल टू सी द एड, ठीक है. सो कहने का ये मतलब है कि गूगल एड से किस तरीके से आपको बिजनेस प्रमोट करना है, इसका क्या फायदा है, अगर आपके पास टाइम कम है, राइट, यू डोंट हैव द टाइम, कि भाई एसईओ इज अ टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस, अगर आपको एसईओ में टॉप में लाना है तो आपको मिनिमम 4 मंथ से 12 महीने का टाइम लगेगा अगर आपको टॉप में आना है. लेकिन अगर आपको 1 वीक में टॉप में आना है, यू शुड गो विद गूगल एड्स, और उसका फायदा क्या है, आप 1 भी रुपए इन्वेस्ट करने से पहले उसका आरओआई निकाल सकते हो, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट निकाल सकता हूं. मैं आपको क्लासिक एग्जाम्पल देता हूं, ट्रेनिंग इन एसईओ की एग्जाम्पल से, कैसे, सपोज यहां पर एक क्लिक मुझे कितने में आती है, what is the cost for one click, 93 या 103, average cost 103 है last 30 days की, so 103 is my average cost, देखना आप, right, 100 बंदे अगर मेरी ad पर क्लिक करते तो what, which amount I have to pay, around 10,200, ठीक है, 10,200 spend करके अगर मुझे समझ लो कि 25 lead मिलती है, right, I am receiving 25 leads, और वो 25 लीड में से 2 कन्वर्जन होते हैं. हर एक लीड जरूरी नहीं है कि जो आपको कांटेक्ट करेगा वो आपसे ट्रेनिंग ले लेगा, नो, राइट, तो हमारा कन्वर्जन रेट है सिर्फ 2%. मैं मिनिमम ही गिनता हूं ताकि आरओआई हमारा पॉजिटिव ही रहे. तो 2 लोग अगर ट्रेनिंग लेते हैं तो ऑन एन एवरेज रेवेन्यू कितना जनरेट होता है, ऑन एन एवरेज 40,000. उसमें से समझ लो कि 50% इज माई कॉस्ट, जो मैं सैलरी देता हूँ, मेरी इंफ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट है, मेरी मार्केटिंग कॉस्ट है, सबको मिला लो तो 20%, तो 20% मेरा प्रॉफिट हुआ, yes or no, so 10,000 spend करके I have turned 20,000, मानी 100% आपका profit, समझ रहे हो आप, you are getting the point, so 1 भी रुपए spend करने से पहले आप ये check कर सकते हो कि आपको एक click, मानी एक बंदा अगर आपकी website को visit करेगा तो what is the amount you have to pay to the Google, और आप ये consider करो कि 100 बंदा जब आपकी वेबसाइट पर क्लिक करेगा तो ऑन एन एवरेज आपको 3 से 4 लीड मिलेगी, अगर आपने अच्छा ऑप्टिमाइज किया है तो 3 से 4 लीड, और वो 4 लीड में से आपकी पास्ट ट्रेंड चेक करो कि जो 4 बंदे ने जब आपको कॉन्टेक्ट किया है तो आपके कितने कन्वर्ट होते, तो वहां से आप आसानी से निकाल सकते हो कि आपका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट गूगल एड्स से कैसे निकलेगा. यू आर गेटिंग माई पॉइंट. और एक चीज ध्यान में रखो कि गूगल एड इज द बेस्ट वे टू रीच टू योर टारगेटेड ऑडियंस, क्योंकि वो इनबाउंड मार्केटिंग है. कैसे इनबाउंड मार्केटिंग, इनबाउंड मार्केटिंग मानी आपको जरूरत है, आप गूगल पर जाते हो और सामने वाले को कॉन्टेक्ट करते हो, दैट इज कॉल्ड इनबाउंड मार्केटिंग.
और आउटबाउंड क्या है, आपके डोर पर कोई सेल्समैन आया, भैया ये चाहिए, आपने फेसबुक पर एड दिखाई, आपने पिंटरेस्ट पर एड दिखाई, इंस्टाग्राम पर एड दिखाई, यूट्यूब पर एड दिखाई, वो सारा आउटबाउंड है, बिकॉज यू डोंट नो दैट द अदर पर्सन इज लुकिंग फॉर दैट सर्विस और नॉट, बट यू आर शोकेसिंग योर एड्स टू दैट टू देम कंसीडरिंग देयर पास्ट बिहेवियर। लेकिन गूगल सर्च में क्या है, आप सामने वाले को कॉन्टेक्ट करते हो। सो इनबाउंड में मानी जब आपको जरूरत है और आप सामने वाले को कॉन्टेक्ट करते हो, उसमें कन्वर्जन रेट हमेशा अच्छा होता है। सामने वाले को भूख है और आप उसको पीरस करते हो। यू आर गेटिंग माई पॉइंट? सो दैट इज द रीजन दैट गूगल एड और SEO इज द बेस्ट वे, इज द बेस्ट वे टू ग्रो योर बिजनेस कंपेयर टू एनी अदर टाइप्स ऑफ मार्केटिंग। ओके, उसके बाद आप गूगल एनालिटिक्स से आपके परफॉर्मेंस को एनालाइज कर सकते हो, राइट? जैसे हमने यहाँ पर एक चीज देखी, कौन से टाइम पर यूजर आता है, कौन से लोकेशन पर आता है, ये सारी चीजें आप गूगल एनालिटिक्स से देख सकते हो, राइट? और भी कई सारी चीजें जो गूगल एनालिटिक्स के बाद मैं डिटेल में आपको बताऊंगा। उसके बाद फेसबुक, इंस्टाग्राम, सो आप फेसबुक पर भी अपनी एड रन करके नहीं, यहां से आप देख सकते हो, अगर आप एड्स में चले जाओगे इसमें भी हम लोग काफी क्लाइंट को हैंडल करते हैं, लाइक यू विल फाइंड ऑल द क्लाइंट्स फ्रॉम हियर, राइट? ये सारे हमारे क्लाइंट्स हैं जिसको हम लोग हैंडल करते हैं, राइट? सपोज मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूं, ये बंदा जो मुथूट फाइनेंस करता है ना, आपके सोने पे आपको फाइनेंस करेगा, ये टाइप का इनका बिजनेस है, सिमिलर बिजनेस है, राइट? तो इनको आप देख सकते हो कि लास्ट 1 नवंबर से 21 नवंबर में हमने उनको कितनी लीड दी है, अप्रोक्सीमेटली 400 लीड दी है, 306 लीड्स, 8 लीड्स एंड 61 लीड्स, राइट? So, कहने का है मतलब है, और एक लीड उसको कितने में आई है, सिर्फ 39 रुपीज। दिस इज द ब्यूटी ऑफ फेसबुक मार्केट, बहुत कम पैसे में जब आपको आपके टारगेटेड ऑडियंस तक पहुंचना है। हमने किसको टारगेट किया है, लेट मी शो यू, गिव यू द इनसाइट दैट हाउ यू कैन डिफाइन द ऑडियंस। किसको टारगेट किया है फ्रेंड्स, राइट? जिन्होंने ये हम इसमें हमने सबको टारगेट किया है, वी डिड नॉट डिफाइन अ पर्टिकुलर ऑडियंस, राइट? लेकिन यहां पर अगर हम लोग जाएंगे तो आपको ओपन गोल्ड, यस, यहां पर जिसको गोल्ड में इंटरेस्ट है उसको टारगेट किया है, यहां पर जिसको लोन में इंटरेस्ट है उसको टारगेट किया है, देख सकते हो आप, यहां पर जिसका इंटरेस्ट क्रेडिट में है, जिसका इंटरेस्ट फाइनेंशियल सर्विसेज में है, जिसका इंटरेस्ट लोन में है, लोन गारंटी में है, मोर्गेज लोन में, राइट? ये सबको हमने यहां पर टारगेट किया। इससे क्या फायदा हुआ, जो लोगों का जिसमें इंटरेस्ट है उसको आपकी एड दिखेगी। कैसे दिखेगी, दिस इज हाउ दे विल सी योर एड, राइट? इस तरीके से आपकी एड दिखेगी, क्लियर? ठीक है, राइट? और क्या होगा, और यहां से आप ज्यादा लीड जनरेट कर सकते हो, क्लियर? ठीक है, ओके। सो कहने का मतलब है, दिस इज हाउ यू कैन रीच योर टारगेटेड ऑडियंस विद द हेल्प ऑफ फेसबुक, और फेसबुक पर कैंपेन बनाकर आप फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों को टारगेट कर सकते हो, ठीक है? उसके बाद है वीडियो एंड ईमेल मार्केटिंग। सो वीडियो पर, वीडियो इज द हॉट टॉपिक, यू एवरीवन नोस, जैसे अभी जो बंदा था उसने भी बताया GST वाले ने कि मैं वीडियो का डिपार्टमेंट हैंडल करता हूँ, तो वीडियो कैसे बनाना है, उसके टॉपिक कैसे फाइंड करना है, उसका थंबनेल कैसे रखना है, उसका टाइटल कैसे रखना है,
डिस्क्रिप्शन में क्या चीज रखनी है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग आपके लैंडिंग पेज पर आए, वो सारी चीज आप सीखोगे वीडियो एंड ईमेल मार्केटिंग। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, एसएमएस एंड व्हाट्सएप मार्केटिंग। तो व्हाट्सएप में बिजनेस अकाउंट तो सबके पास नॉर्मली होता है, राइट? सो व्हाट्सएप मार्केटिंग में अगर आपको बल्क व्हाट्सएप 100,000 लोगों को भेजना है आपके बिजनेस के लिए, तो कैसे कम से कम पैसे में आप बेच सकते हो, कैसी लाइन आपके मैसेज में लिखती है लिखनी है ताकि सामने वाला बंदा कन्विंस होकर उसको क्लिक करे, राइट? समझ रहे हो आप? तो वो जो टेक्स्ट का फॉर्मेटिंग है वो कैसे बनाना है, एसएमएस में क्या पहली लाइन लिखनी है। हमारी पहली लाइन क्या थी? अर्न 20,000 रुपीज। जब भी आप कोई भी मार्केटिंग करते हो आउटबाउंड नॉट इनबाउंड, उसमें जो पहली लाइन होनी चाहिए वो उसका एंड रिजल्ट होना चाहिए। जैसे कि अगर आप कोचिंग कर रहे हो तो आपका उसका एंड रिजल्ट क्या है कि आईआईटी में एडमिशन लेना है या एनआईटी में एडमिशन लेना है, व्हाटएवर। अगर कोई इंजीनियरिंग कर रहा है तो उसका क्या गोल है कि भाई सबसे अच्छी बढ़िया जॉब मिल जाए मुझे एमएनसी में, या मैं पास हो जाऊं अगर वो बिलो एवरेज है तो उसका जो एंड रिजल्ट है वो सबसे पहले लाइन में होना चाहिए। उससे क्या होगा, सामने वाला बंदा आपका मैसेज पूरा पढ़ेगा और उसकी रिप्लाई आने की संभावना बढ़ जाएगी। सो दैट इज ऑल यू विल लर्न। ठीक है, ओके, चलो नेक्स्ट। आपको सर्टिफिकेशंस कौन से मिलेंगे? तो मैंने पहले भी बताया कि ये एक ऐसी फील्ड है जो पूरे वर्ल्ड में, यहां से सीख के आप दुनिया के कोई भी कोने में जाकर अपना बिजनेस या तो जॉब, कोई भी एडिशनल पढ़ाई करे बगैर, एडिशनल कोर्स को एनरोल हुए बगैर आप ये कर सकते हो। तो पहला सर्टिफिकेट जो आपको इंटरनेशनल लेवल का मिलेगा वो है गूगल एडवर्ड्स, दूसरा है गूगल एनालिटिक्स, तीसरा है हमारा, राइट? लेकिन यहां पर मैं एक चीज को बहुत क्लियर कर देना चाहता हूं कि ये सर्टिफिकेट की कोई वैल्यू नहीं है या जीरो वैल्यू है अगर आपके पास नॉलेज नहीं है, राइट? क्योंकि कोई भी बंदा इंटरनेट पर ये सर्टिफिकेट को आसानी से ले सकता है, लेकिन कोई भी बंदा इंटरनेट पर इसकी नॉलेज आसानी से नहीं ले सकता। सो वैल्यू किसकी है? मैंने अभी तक जिसको मैं 50,000 सैलरी दे रहा हूं उसके भी कभी भी सर्टिफिकेट चेक नहीं किए, राइट? मेरे लिए उसके सर्टिफिकेट कोई काम के नहीं है। मेरे लिए काम का क्या है, वो मेरे क्लाइंट को कितनी हेल्प कर पाएगा, राइट? क्योंकि सर्टिफिकेट मुझे पैसे नहीं देने वाला है, उसकी स्किल जो है वो मेरे क्लाइंट को रिजल्ट देगी। लेकिन जब आप शुरू में इसको करोगे तो एज अ प्लेटफॉर्म के लिए सामने वाला बंदा कैसे मानेगा कि आपको आता है, इंटरव्यू में आपको अलाउ करने के लिए ये सर्टिफिकेट। लेकिन अल्टीमेटली आपको जॉब आपके नॉलेज से ही मिलने वाली है, ये दिमाग में बिठा कर रखना, राइट? आपको शुरू में आप समझ सकते हो कि एज अ फ्रेशर 10,000 से 20,000 की सैलरी मिलेगी, लेकिन अगर आप ऑलरेडी कोई फील्ड में हो, राइट? कई लोग ऐसे भी होंगे कि अभी तो मेरी खुद की सैलरी 1,00,000 रुपए है, आप 10,000 से 20,000 की बात कर रहे हो, वो केस में आप मिनिमम आपकी सैलरी से 20% प्लस हाइक एक्सपेक्ट कर सकते हो ये स्किल को इम्बाइब करके। क्यों? क्योंकि कोई भी फील्ड में, whether it is pharma, whether it is health, whether it is tourism, whether it is travel, whether it is manufacturing, whether it is education, कोई भी फील्ड में इसकी जरूरत है, तो ये एक एड ऑन वैल्यू के तौर पर आपको आपकी कंपनी मिनिमम 20-25% हाइक देगी, राइट? ठीक है, और जो सैलरी हाइक है वो हमने, मेरे कोई डेटा मैंने रिलीज नहीं की है, मैंने आपको पे स्केल पर दिखा दिया है कि व्हाट इज द ग्रोथ, राइट? अगर इंडिया में हम लोग बात करें तो डिजिटल मार्केटर सैलरी इन इंडिया, राइट, यहां से आपको ये 5,45,000 आप एक्सपेक्ट कर सकते हो अगर आपको 3 से 4 साल का एक्सपीरियंस है तो ईयरली, राइट? मानिए अप्रोक्सीमेटली 50,000 रुपीज, 45,000 रुपीज आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इफ यू नो
how to do digital marketing properly. Okay. आपको ट्रेनिंग की क्यों जरूरत है? Why you need training? Right? इतने सारे कोर्स अवेलेबल है सब जगह पर ऑनलाइन भी, तो ट्रेनिंग की क्यों जरूरत है? सबसे पहली चीज ये है कि अगर आप डिजिटल मार्केटिंग के तौर पर कोई भी कंपनी में जुड़ते हो तो कोई सिखाता नहीं है. क्यों ऐसा माहौल है? आपके सीनियर को यह डर है कि अगर ये सीख जाएगा तो मेरे से आगे निकल जाएगा, और कंपनी को यह डर है कि अगर ये सीखेगा तो या तो कंपनी चेंज कर देगा या तो सैलरी ज्यादा मांग देगा. ये दो फियर से ज्यादातर कंपनियां जो आप करते हो वही काम आपसे कंटिन्यूअस बेसिस पर मोनोटोनस वे से करवाते. क्लियर? तो ये सबसे पहला रीजन है कि आपको सीखने को नहीं मिलेगा. बिलीव मी, यहां पर 5-5 साल वाले ये फील्ड में काम करने वाले लोग भी मेरी ट्रेनिंग लेते हैं या डिजिटल मार्केटिंग की ट्रेनिंग लेते हैं. अगर वो 5 साल से फील्ड में है तो उसको ट्रेनिंग की क्या जरूरत है? आइडियली ट्रेनिंग की जरूरत ही नहीं होनी चाहिए. तो फिर क्यों जरूरत है? क्योंकि उसने कोई वैल्यू एडिशन अपने में नहीं की है, या तो उसने किसी ने बोला नहीं है कि भाई तू कर वैल्यू एडिशन 5 साल. यू आर गेटिंग माय पॉइंट? सो ये आपको खुद को अपने आप में नई चीज को सीखना पड़ेगा. दूसरा ये फायदा है कि आपको सभी चीज का 3 से 4 महीने में ओवरव्यू पता लग गया और आपके पास पूरा ट्रेनिंग मटेरियल लाइफ टाइम रहने वाला. राइट? हम लोग कैसे इसको एग्जीक्यूट करते हैं? इस तरीके से. हमारी जितनी भी बैच है, राइट, पास्ट और प्रेजेंट की, उस सब में हम लोग इस तरीके से उसकी बैच बनाते हैं. और वो बैच बनाने के बाद यहां पर वो सारे लेक्चर देख रहे हो आप, यू कैन सी इट. और यहां पर आपको क्या करना है फ्रेंड्स, हम लोग जो सेशन होगा उसका वीडियो प्राइवेटली आपके साथ सर्कुलेट होगा. वो सेशन में जो हमारी यूएसपी वो मैं बता रहा हूं. यहां पर सैंपल एक्सरसाइज हम लोग देते हैं कि अगर आपको ये एक्सरसाइज, क्योंकि जब तक ये किसका पार्ट है, साइट ऑन पेज टेक्निकल एसईओ का पार्ट, सो जब तक आप कोई भी चीज को प्रैक्टिकल नहीं करोगे आप ये नहीं सीखोगे. सामने वाला कितना भी अच्छा सीखा है, यू विल नॉट बी एबल टू लर्न. मैं आपको उसका क्लासिकल एग्जाम्पल देता हूं कि आपको अगर स्विमिंग सीखना है तो पानी में कूदना पड़ेगा कि नहीं कूदना पड़ेगा. वो सामने वाला बंदा कितना भी अच्छा है कि ये डीप लगाओ, वो करो, किक मारो, कोई भी करे, आप जब तक पानी में नहीं कूदोगे, जब तक खुद उसकी जो प्रोसेस है उसको फॉलो नहीं करोगे, यू विल नॉट बी एबल टू लर्न. एग्जैक्टली ये वैसा है. सामने वाला बंदा आपको सिखाने में कितना भी माहिर हो, अगर खुद आप इंटरेस्ट लेकर नहीं करोगे, यू विल नॉट बी एबल टू लर्न, यहां पर या दुनिया के कोई भी कोने. तो हम लोगों ने आपका काम आसान करने के लिए क्या किया है फ्रेंड्स? सबसे पहले हम लोगों ने ये क्लासरूम क्रिएट किया है ताकि आज नहीं 2 साल बाद भी आपको कोई भी टॉपिक में दिक्कत आई है तो आपके पास दो चीज इन हैंड है. सबसे पहले आप गूगल क्लासरूम को आपके मोबाइल में एप्लीकेशन के तौर पर डाउनलोड कर सकते हो. उसको ओपन करके आपके टॉपिक, आपकी बैच में जाओ और आपके टॉपिक में जाओ, और वो टॉपिक में जो वीडियो है, राइट, हम लोग लाइफ टाइम एक्सेस देते हैं वीडियो का. ऐसा नहीं 1 साल के बाद वो चला जाएगा. नो, यू विल हैव द लाइफ टाइम एक्सेस. तो वहां से आप वो रिकॉर्डेड वीडियो को रेफर कर सकते हो. दैट इज ऑप्शन नंबर 1. उसको एग्जीक्यूट कैसे करना है तो उसके लिए हम लोग सैंपल एक्सरसाइज देते हैं. ये तो आपको जब हम लोग सिखाएंगे तभी करना है, लेकिन मैंने आपको ये गौरव पंडित करके एक बंदा है जिन्होंने ट्रेनिंग ली है, कैंपेक करके वेबसाइट है जिसके लिए उसने ये किया है, क्या किया है, ये टॉपिक के लिए यहां पर एक्सरसाइज की है. ये उसकी एक्सरसाइज देख रहे हो आप, ये सारी उसने एक्सरसाइज की, ठीक है. तो ये सैंपल एक्सरसाइज से क्या होगा फ्रेंड्स? सैंपल एक्सरसाइज से आपको एक इंसाइट मिलेगी कि ये पर्टिकुलर चीज कैसे करनी है विद एग्जाम्पल. तो आपको ये एक्सरसाइज करने में, ये असाइनमेंट करने में आसानी होगी. क्लियर? और ये करने में कहीं पर भी आप रुकते हो तो लाइफ टाइम, ध्यान से सुनना, लाइफ टाइम 5 से 6 के बीच में मंडे टू फ्राइडे आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते, राइट? आप 5 से 6 के बीच में यू कैन कॉन्टेक्ट मी,
लाइफ टाइम, बट मैं स्पून फीडिंग नहीं करवाऊंगा, मैं आपको बोलूंगा कि वीडियो आपने प्रॉपर देखा है, आपने एक्सरसाइज की है तो ही मुझे, आप बोलोगे मुझे एसईओ क्या है वो सिखाओ, वो मैं नहीं सिखा सकता, राइट? आपको ऑलरेडी वो सिखाया है, इसीलिए तो आप यहां पर हो, तो आपको स्पून फीडिंग नहीं होगा, आपको पर्टिकुलर चीज में कि सर ये कीवर्ड पर रैंकिंग नहीं आ रहा है, आप बताओ क्या करें, हमने ये चीजें कर दी है, सर ये यूट्यूब पर व्यूज नहीं आ रहा है, आप बताओ ना ये चीज हमने कर दी है, तो मैं आपको बताऊंगा कि भाई आपकी पेज का लोडिंग टाइम क्या है, आपने ये जो कीवर्ड टाइप किया है उसमें आपके कॉम्पिटिटर कौन है, वो क्या कर रहा है, वो देखो। सो दैट इज आई कैन, दैट इज हाउ आई कैन गाइड यू, ठीक है? उसके बाद आप आसानी से ट्रेनिंग को लेकर, जैसे मैंने बताया, इंडिया, अहमदाबाद, फ्रीलांसर, अपवर्क, फाइवर, सब जगह पर अप्लाई कर सकते हो, और अगर खुद का बिजनेस है तो स्काई इज द लिमिट है, राइट? उसकी कोई लिमिट नहीं होती है। जैसे उन्होंने बताया कि भाई हमारा गोल है कि भाई पूरे इंडिया में हमें जीएसटी और उसमें ये स्विगी और जोमेटो जैसा प्लेटफॉर्म खड़ा करना है, तो बिजनेस में कोई स्काई इज द लिमिट है, राइट? सो बिजनेस में उसकी ग्रोथ की कोई लिमिट नहीं होती अगर आप इसको सीखते हो, ठीक है? उसके बाद अगर आप लाइव ऑनलाइन ट्रेनिंग लेते हो, राइट, तो अभी माहौल ऐसा है कि लोग ऐसा प्रीफर करते हैं कि भाई क्लासरूम की जगह पर हम लोग लाइव, तो हम लोग आपको दोनों ऑप्शन देते हैं। अगर आपको लाइव लेनी है तो लाइव भी ले सकते हो, क्लासरूम में आना है तो क्लासरूम में भी आ सकते हो, और दोनों एक साथ में पैरेलल चलेगा। जैसे यहां पर अभी 3 लोग बैठे और आप ऑनलाइन 13 लोग अटेंड कर रहे हैं, सो कहने का यह मतलब है कि दोनों पैरेलल चलेगा, तो आपको कोई टाइम पर पर्टिकुलर दिन ऐसा है कि आप अवेलेबल नहीं हो या आप आ नहीं सकते, आप घर पे बैठ के भी ये ट्रेनिंग को ले सकते हो। और अगर आपको ऐसा है कि नहीं यार मुझे क्लासरूम में ही आके अटेंड करना है, यू कैन कम हियर एंड अटेंड द क्लासरूम एज़ वेल, इट इज अप टू यू वेदर यू वुड लाइक टू डू इट ऑनलाइन और क्लासरूम। मेरा रिकमेंडेशन है कि अगर आपको आने जाने में प्रॉब्लम नहीं है तो क्लासरूम में आकर अटेंड करो, आपका लर्निंग ऑनलाइन से ज्यादा, क्यों? क्योंकि आपका फोकस बना रहेगा, और अगर नहीं होगा तो मैं ला दूंगा, राइट? लेकिन घर पे मेरा कंट्रोल नहीं है। So I would personally recommend कि अगर आने जाने में आपको दिक्कत नहीं है, you should come here and attend the session. तो आप ये ट्रेनिंग से ज्यादा सीख कर जाओ, right? तो ये सारी मैंने पॉजिटिव साइन लिखी है ऑनलाइन की, कि आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बच जाती है, राइट? आने जाने का समय आपका सही हो जाता है, लेकिन ये सब चीजों में जो कोर चीज है वो क्या है, आप सिंसियर और फोकस्ड होने चाहिए। एक बाजू आपका मेरा लेक्चर चल रहा है, एक बाजू आप खुद की एक्टिविटी कर रहे हो, देन यू विल नॉट बी एबल टू लर्न, राइट? तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, अदरवाइज ऑनलाइन इज आल्सो अ गुड प्लेटफॉर्म, ठीक है? यहां से अगर आप ट्रेनिंग लेते हो तो व्हाट आर द बेनिफिट्स, यहां से ट्रेनिंग लेने का क्या फायदा है? तो सबसे पहले आप सब लोगों को पहले 3 लेक्चर, मानी ये पहला लेक्चर, डेमो लेक्चर, उसके बाद का लेक्चर, उसके बाद का लेक्चर, ये सिर्फ रजिस्ट्रेशन फी देकर आप अटेंड कर सकते हो, और वो भी रिफंडेबल है। हमें कोई भी बंदे को ट्रेनिंग ले नहीं देनी है जो सिर्फ इसलिए ट्रेनिंग अटेंड कर रहा है कि उसने पैसे दिए, राइट? हमें ऐसे कैंडिडेट चाहिए ही, राइट? जो हमारा नाम, जो खुद भी नहीं करेगा, और इसीलिए अगर हमारी ऑनलाइन रेपुटेशन देखोगे तो यू विल फाइंड कि मेजोरिटी ऑफ द लोगों ने, या तो 100% लोगों ने ये ट्रेनिंग को लेकर अपने करियर में उनको हेल्प की है, उसमें से आप किसी को भी कांटेक्ट भी कर सकते हो। तो पहले 3 लेक्चर फ्री है आपकी, या रजिस्ट्रेशन फी है 1000 INR जो रिफंडेबल है। आपको 3 लेक्चर के बाद लग रहा है कि आपको इसमें समझ नहीं आ रही है, तो वी आर गोइंग टू गिव इट बैक टू यू, नंबर वन। नंबर टू, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, ये फील्ड आपको जो सिखाने वाला बंदा है वो खुद ये काम कर रहा है, और उसको 15 साल का एक्सपीरियंस, राइट? यानी मैं, राइट, मैं यहां पर आपको मेरी प्रोफाइल दिखाता हूं, राइट? तो
आपको लगेगा कि अगर आप इतनी कंपनी हैंडल कर रहे हो तो कोई ट्रेनिंग क्यों देते हो? उसमें मेरा तीन इंटरेस्ट है. आई हैव थ्री इंटरेस्ट इन गिविंग द ट्रेनिंग. नंबर वन, मुझे मेरी जो ये सारी एक्टिविटीज है राइट डिजिटल मार्केटिंग में, SEO है या PPC है या वो मेरा रिवाइज हो जाता है राइट. अगर आप कोई भी चीज किसी को सिखाते हो तो सबसे ज्यादा फायदा आपको खुद को होता है राइट. आप अगर आपको ये रियली में रियल में अगर अनुभव करना है, एक्सपीरियंस करना है, तो जो मैंने आज सिखाई है ना वो आप ज्यादा नहीं तीन लोगों के साथ शेयर कर, तीन लोगों के साथ जो आप में वैल्यू एडिशन हुई है, जैसे गूगल माई बिजनेस है, फेसबुक पेज है, लिंक्डइन पेज है, इंस्टाग्राम पेज है, पिंटरेस्ट है, व्हाटएवर, तीन लोगों को बताना. सर हूँ एक बात बोलू? यस बताइए. અમે YouTube ચેનલ માં ભી આજ કરીએ છે, સમજી લો કે GST રિટર્ન કેવી રીતે ભરવું આખે આખું બતાડી દઈએ. બરાબર. કોઈ વ્યક્તિ ચાહે ને તો એક રૂપિયો પે કર્યા વગર આખે આખું એક ખુદ ભરી શકે, પણ એ જ વ્યક્તિ અમારો ક્લાયન્ટ બની જાય છે. જોવે સમજે 100 જણ જોવે, એમાં 3 જણ ક્લાયન્ટ બની જાય. પરફેક્ટ, એક્ઝેક્ટલી. એ વહી હૈ દોસ્ત, આજ સબકે પાસ, અગર આપ સિમ્પલ, મેં આપકો એક સિમ્પલ એક્ઝામ્પલ દેતા હું. આજ સે 10 સાલ પહેલે અગર આપકે ઘર પર મેરેજ કી ઇવેન્ટ હોતી થી, તો જો ઉસકા ખાના जो कैटरिंग था वो खुद करते थे कि नहीं करते थे? आपको पता है कि नहीं पता है कैसे करना है? आज कौन कितने लोग करते हैं? आइदर इवेंटमेंट या कैटरर को दे देते हैं कि नहीं देते हैं? तो ऐसा मतलब नहीं है कि आप जो सिखा रहे हो वो सामने वाले को पता नहीं है, या सामने वाला सीख नहीं सक, सीख के कर नहीं सकता, उसके पास टाइम नहीं है, या उसको अपने बिजनेस में अगर वो फोकस करेगा तो ज्यादा रेवेन्यू जनरेट करेगा कंपेयर टू ये दोनों चीज करेगा. अगर आज मुझे जीएसटी रिटर्न फाइल करना है तो मैं नहीं कर सकता, 100% कर सकता हूँ, तो फिर मैंने क्यों सीए को रखा है? अगर मैं उतना टाइम जीएसटी रिटर्न में अगर मेरा आधा घंटा निकलता है, वो आधा घंटा अगर मैं क्लाइंट को कंसल्टिंग करूंगा तो मुझे ज्यादा रेवेन्यू मिलेगा. समझ रहे हो आप? तो वो चीज है. तो जो आपने बताया एग्जैक्टली वो सही है. तो जो आपको सिखाने वाला बंदा है उसको ये फील्ड में, उसको ये फील्ड में फ्रेंड्स 2000 जब इसकी शुरुआत की थी, मैंने प्रोफेशनली MSc विद मैथ्स किया है जिसका डिजिटल मार्केटिंग से कोई नाता नहीं है राइट, लेकिन ड्यू टू दी पैशन राइट, पैशन से मैं यहाँ पर हूँ. तो मैंने अपनी करियर की शुरुआत 2005 में की थी राइट. तो कहने का एक ही मतलब है कि आपको जो सिखाने वाला बंदा है वो खुद 16-16 ईयर से ये काम कर रहा है राइट. और उससे भी ज्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज है फ्रेंड्स वो ये है कि मैं प्रैक्टिकली 1000 प्लस प्रोजेक्ट्स पर मैंने ये कर लिया. तो पहला जो मैंने बताया कि इससे मेरा रिवाइज होता है, दूसरा जब भी मैं ट्रेनिंग लेता हूं तो मैं फ्रेश हो जाता हूं राइट. तो मुझे अच्छा फील होता है, मैं कितनी भी परेशानी में हूं, मैं कितना भी थक गया हूं, अगर मैंने एक डिजिटल मार्केटिंग का ट्रेनिंग का सेशन ले लिया आई फील गुड, क्योंकि वो मेरी इंटरनल पैशन है, सामने वाले में वैल्यू एडिशन है करेक्ट. और तीसरा जो मेरा मोटिव है डिजिटल मार्केटिंग को सिखाना, मुझे अच्छे कैंडिडेट मिलते हैं जो आसानी से नहीं मिलते. आप में से, फिर से मैं रिपीट करता हूं, जो बंदा, जो बंदे का परफॉर्मेंस अच्छा होगा उसको मैं ही हायर कर लूंगा राइट. उसकी एक ही रिक्वायरमेंट है, प्री रिक्विजिट है कि 80% एक्सरसाइज आपने की हुई होनी चाहिए. अगर मैंने 100 एक्सरसाइज दी है, 100 असाइनमेंट दिए है, तो आपका 80+ असाइनमेंट होने चाहिए. That is the only requirement I have. वहां से मुझे पता लगेगा कि आपका इसमें इंटरेस्ट कितना है. ठीक है, ओके. सो 4.9 एवरेज रेटिंग है हमारा राइट. तो आप अगर ट्रस्ट करना है हम पे तो कौन से बेसिस पर करोगे? मेरे वर्ड्स पर मत जाओ राइट, डोंट गो विथ माई वर्ड्स, जस्ट चेक अवर रेपुटेशन ऑनलाइन राइट, या लेक्चर को अटेंड करके, दोनों तरीके से आप कर सकते हो. क्योंकि हमें किसी को उसके लिए ट्रेनिंग नहीं देनी है. यहाँ पर आप देख सकते हो 208 रिव्यूज आर देयर एंड 4.8 एवरेज रेटिंग राइट. तो यहां से आप कर सकते हो. और एक चीज आगे मैं आती है बताता हूँ आपको, 100+ प्लेसमेंट पार्टनर. तो जो भी लोग यहां से पास आउट करते हैं उसका हम लोग ऐसे एक शीट बना देते हैं. राइट, ये शीट है. जिन्होंने भी यहां से ट्रेनिंग ली है वो सबकी डिटेल्स यहां पर, और ये डिटेल्स हम सबको, कितने लोगों के साथ शेयर है देख लो आप, कितने लोग हैं,
50 लोगों के अच्छे है, ये 50 के 50 लोग कंपनी के ओनर्स या उनके एचआर डिपार्टमेंट, तो ये 50 में से किसी भी लोग किसी भी कंपनी में अगर डिजिटल मार्केटिंग बंदे को हायर करना है तो यहां से वो लोग सिंपली क्या करेंगे, आपको कॉन्टेक्ट करेंगे। अगर ज्यादा एक्सपीरियंस चाहिए तो पुराने बैच को टारगेट करो, अगर आपको फ्रेशर चाहिए यानी कम एक्सपीरियंस वाला चाहिए तो यहां से क्लियर। और जो बोल्ड है वो ऐसे लोग हैं जिन्होंने हमें बताया कि भी मुझे जॉब की जरूरत है या तो हमें लग रहा है कि उसका परफॉर्मेंस अच्छा है। क्लियर, ठीक है। सो दिस इज हाउ वी गिव यू अ लाइफ टाइम हेल्प टू गेट द जॉब, लेकिन इसकी जरूरत नहीं होगी, डिमांड अभी इतनी है ना। लाइक ये हमारे 100+ प्लेसमेंट पार्टनर है जो मैंने आपको बताया, ये सारी कंपनियों को अगर रिक्रूट करना है तो दे यूज टू कॉन्टेक्ट अस, राइट, जो मैंने अभी आपको स्प्रेडशीट में भी बताया। लर्निंग पिरामिड, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो भी ट्रेनिंग दे रहा है या जो भी ट्रेनिंग ले रहा है उसके लिए। अगर आप सिर्फ सुनते हो कोई भी चीज को तो आपको सिर्फ 5% डिमांड में उतरता है, राइट, रेडियो पर अगर कोई भी चीज सिर्फ सुनते हो, अगर आप पढ़ते हो साथ में आपका लर्निंग 10% हो जाता है। अगर आप ऑडियो विजुअल मानी देख भी रहे हो सुन भी रहे हो आपका 20% हो जाता है आपका लर्निंग। जैसे कई सारी मूवीज क्यों हमें दिमाग में बैठ जाती, पूरी कहानियां डिट्टो टू डिट्टो आपके दिमाग में होती, क्यों ऐसा, ऑडियो विजुअल और इंटरेस्ट दोनों। डेमोन्स्ट्रेशन, वो एसी वाला बंदा कौन था एसी वाला, नहीं उसका नाम क्या था, गोपी। क्यों आपको याद रह गया, गोपी दिमाग में क्यों बैठ गया, डेमोन्स्ट्रेशन। जब आप कोई भी चीज को डेमोन्स्ट्रेट करते हो तो दिमाग में लंबे समय तक याद रहती है, ये यूनिवर्सल फैक्ट है, राइट, ठीक है। LIC वाले लोग इसका बहुत इस्तेमाल करते हैं, राइट, डेमोन्स्ट्रेशन, राइट। रमेश ने आउट कहूं तू तो हमारे LIC की पॉलिसी ले ली, राइट, ठीक है। तो ये डेमोन्स्ट्रेशन इज द स्किल, राइट, जिससे सामने वाले के दिमाग में ये चीज लंबे समय तक बैठ जाती है। डिस्कशन, तो डिस्कशन में हम लोग क्या करते हैं फ्रेंड्स, एंड ऑफ द सेशन, जैसे ही हमारा सेशन कंक्लूड होगा खत्म होगा, लास्ट 10 मिनट हम लोग पूरे सेशन को रिवाइज करेंगे। सबसे पहले मैं आपको पूछूंगा भाई डिजिटल मार्केटिंग का फ्यूचर क्यों आपको ब्राइट लग रहा है, तो आप में से किसी को आंसर देना है। उसके बाद मैं पूछूंगा डिजिटल मार्केटिंग में अगर मेरा लोकल बिजनेस है तो मुझे कहां पर जाकर बिजनेस सबसे पहले काम करना चाहिए, आप में से कोई बंदा बोलेगा गूगल माई बिजनेस। मैं पूछूंगा अगर आपका B2B है तो आपको कहां पर आपकी प्रेजेंस क्रिएट करनी चाहिए, आप बोलोगे ट्रेड इंडिया, इंडिया मार्ट और लिंक्डइन। सो दिस इज हाउ वी रिवाइज द होल लेक्चर लास्ट 10 मिनट में। इससे क्या होता है, दो चीज होती है, एक तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है क्योंकि आप आंसर देते हो, और दूसरा पूरा लेक्चर आपका दिमाग में आपके दिमाग में रिवाइज हो जाता है। सो दिस इज हाउ वी डू, हमारा कंट्रोल ये रेड तक ही है, उसके बाद आपका कंट्रोल प्रैक्टिस बाय डूइंग वो हम लोग नहीं कर सकते, आपको ही, एंड टीचिंग अदर्स, आपको जो पता है वो और लोगों को बताओ, उसका पक्का कितना हो रहा है वो हमारे कंट्रोल में नहीं है, आपका 100% पक्का होगा। कोई भी अच्छी चीज है, इसीलिए मैंने आपको बोला कि आज आप लोगों ने जो भी चीज अच्छी नई सीखी है जो आपको लग रहा है कि इससे आपका बिजनेस या प्रोफेशनल करियर में ग्रोथ हो सकता है, औरों के साथ शेयर करो। बिलीव मी, आपका वो कॉन्सेप्ट वो चीज लंबे समय तक आपके दिमाग में रहेगी, 90% चीज आपके दिमाग में रहेगी जब आप और किसी को सिखाते हो। क्लियर, ठीक है, ओके। तो दिस इज हाउ वी यूज टू गिव यू द ट्रेनिंग। और लास्ट, आप हमारी सिस्टर कंपनी शाउट एंड एक्ट में इंटर्नशिप भी कर सकते हो अगर आपने 80% एक्सरसाइज की है, राइट, क्योंकि हम सबको ऐसे नहीं दे सकते, राइट, लेकिन जो डेडिकेटेड है, जो सिंसियर है, जिसका एटीट्यूड है कि नहीं मुझे कुछ भी करके इसमें आगे बढ़ना है, वी आर गोइंग टू गिव यू द सपोर्ट, और इंटर्नशिप में आपको पैसे भी देंगे, राइट, फ्री वाली नहीं होगी, पैसे वाली होगी। तो हो सकता है कि आप में जैसे किसी की इंटर्नशिप में ही फीस निकल जाए, राइट, ये हो सकता है। उसके बाद जो भी ट्रेनिंग मटेरियल है, जैसे मैंने बताया, लाइफ टाइम एक्सेस होगा फ्रेंड्स आपके पास, राइट, कोई भी चीज को हम लोग यहाँ से निकालने वाले नहीं है। और दूसरी चीज फ्रेंड्स की सैंपल एक्सरसाइज भी उसके साथ आपको मिलेगी ताकि आप असाइनमेंट अच्छी तरीके से कर सको। और जो हमारी USP है वो मैं बताता हूँ, आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगी, अगर आप ये कोर्स के 2 लाख भी खर्च कर रहे हो तो भी नहीं मिलेगी, दिस इज माई गारंटी, राइट। क्यों नहीं मिलेगी, क्योंकि वो लोग, ज्यादातर लोग, 90% लोग सिर्फ
पढ़ाते हैं प्रैक्टिकल काम नहीं। ये पूरा हमारा मटेरियल है, राइट, ट्रेनिंग मटेरियल है जो मैंने 15 साल की एफर्ट से तैयार किया। आप कोई भी टॉपिक ले लो, ये सारे टॉपिक मैंने यहां पर बनाकर रखे, राइट, ये सारे टॉपिक हमने यहां पर बनाकर रखे। जैसे कि आपका पहला टॉपिक है क्वेश्चन है, तो क्लाइंट से डिटेल्स कैसे लेनी है, उसके बाद है गूगल फिलोसॉफी, तो वो आपको यहां से मिलेगा, क्लियर। तो सारे जो टॉपिक है वो यहां से आपको, और ये जो शीट है स्प्रेडशीट, ये मेन शीट है जो रेगुलर टाइम पर अपडेट होती रहेगी जैसे जैसे ये इंडस्ट्री में चेंजेस आएंगे। तो आपको क्या करना है, आज से 2 साल बाद भी अगर आप यहां पर आते हो, अगर आप एसईओ में कोई एक्टिविटी करनी है तो ये शीट को रिफर करना, जो लेटेस्ट ट्रेंड में चल रहा है वो यहां पर मिल जाएगा। इसी तरीके से हमने एसईओ की बनाई है, गूगल एनालिटिक्स और सर्च कंसोल की बनाई है, पीपीसी की बनाई है, और सोशल मीडिया की, हर एक की डेडिकेटेड स्प्रेडशीट है जिसमें हमने सारी चीज की प्रोसेस को लिखा है कि अगर आपको ए से बी तक पहुंचना है तो कौन से रोड मैप से जाओगे, जो हमने पास्ट में इसको एग्जीक्यूट करके बनाया है वो यहां पर लिखा, जिससे आपका काम आसान हो और आप स्ट्रक्चर्ड वे में वो चीज को एग्जीक्यूट कर सकते हो। दैट इज द गोल, और यही स्प्रेडशीट से मैं आपको सिखाने वाला हूं, पूरी ट्रेनिंग यही स्प्रेडशीट से आपको मिलेगी। मानिए अगर कोई एंथुजियास्टिक बंदा है जिसको फास्ट इसमें आगे बढ़ना है तो वो क्या कर सकता है, कमिंग लेक्चर को पढ़ के भी आ सकता है। दैट पर्टिकुलर स्टूडेंट कैन रीड द लेक्चर वेल इन एडवांस एंड देन अटेंड द सेशन, ठीक है। सो दिस इज हाउ वी यूज टू गिव यू द ट्रेनिंग। तो ये मेरी क्रेडेंशियल है, राइट। कोर्स ड्यूरेशन, पूरा कोर्स 3 से 4 महीना लगेगा, राइट, क्योंकि मैं जल्दी नहीं करता हूँ फटाफट, क्योंकि मेरा ऐसा कोई टारगेट नहीं रहता है ये बैच को खत्म करके जल्दी से जल्दी दूसरी बैच स्टार्ट करना है, क्योंकि ट्रेनिंग इज नॉट माई मेन रेवेन्यू फोकस, माई मेन रेवेन्यू फोकस इज सर्विस। ट्रेनिंग मैंने बताया उस हिसाब से मैं देता हूँ, और वो आपको रियलाइज होगा पूरी ट्रेनिंग में कि मैं एक लेक्चर का पर्टिकुलर टॉपिक में 2 लेक्चर हो गए तो भी मैं आराम से आपको सिखाऊंगा। 3 से 4 महीने का कोर्स है और 21,000 इसकी फीस है। अगर आप एक साथ में ये पैसे देते हो तो वी आर गोइंग टू गिव यू 1,000 डिस्काउंट, और सभी के लिए हमारी पॉलिसी सेम है, राइट। तो कोई ज्यादा फोर्स करेगा और हम लोग पैसे कम कर देंगे ऐसा नहीं होगा, राइट। आप 50 बार पूछते हो या 2 बार पूछते हो, फीस यही रहेगी, राइट। मानिए किसी के साथ अन्याय नहीं होगा, सभी को एक ही फीस पे करनी है। जो एक साथ देगा उसका 20,000 है, जो इंस्टॉलमेंट में देगा पहले 1,000, उसके बाद 3 लेक्चर के बाद 10,000, और 1 महीने के बाद 10,000। अगर सिर्फ एसईओ करना है तो उसमें 1 महीना लगेगा अप्रोक्सीमेटली, और 10,000 उसकी फीस है। सिर्फ गूगल एड सीखनी है तो 8,000 है, सिर्फ सोशल मीडिया सीखना है या गूगल एनालिटिक्स सीखना है सिर्फ तो 8,000, ठीक है, ओके। बैच की जो टाइमिंग है रोज, यस, बैच के जो टाइमिंग है वो कल से बैच शुरू होने वाली है, कल उसका पहला लेक्चर है, 9 से सुबह 9 से 10:30 बजे, राइट। और हमारी एक ही बैच रहती है क्योंकि पूरा दिन मैं ऑनेस्टली उसमें रहता हूँ, सर्विस में रहता हूँ, तो आप मुझे एंड ऑफ द सेशन ये बता देना कि भाई सुबह 9 से 10:30 बजे अभी सेशन है कल, राइट। दूसरा टाइम अगर हम लोग रख सकते हैं तो शाम के 5 से 6:30 बजे का रखें, राइट। तो हम लोग देख लेंगे कि किस में ज्यादा है तो उसके हिसाब से हम लोग कर लेंगे, राइट। अगर शाम को 5 to 6:30 ज्यादा लोगे तो वो टाइम भी मैं कर सकता हूँ, राइट, 5 to 6:30 भी मैं कर सकता हूँ। अगर सुबह ज्यादा है तो ज्यादा कर, राइट, मेरे लिए दोनों मोर और लेस सेम ही है, ठीक है, ओके। हाँ, अगर आप कर रहे हो, नहीं 26,000 नहीं है, ज्यादा है, 36,000 है, ये 10,000, 18,000 और ये 16,000, 8 + 8 है ना, लास्ट 8 है, ये दोनों का मिला के नहीं है, इंडिविजुअल दोनों के 8 है, राइट। तो 18 + 8 + 26 + 8 = 34,000 है उसकी टोटल, जो अगर आप पूरा कोर्स करते हो तो वो 21,000, क्लियर, ठीक है। अभी हम लोग 2 मिनट का ब्रेक लेते हैं,
और 2 मिनट के बाद हम लोग प्रैक्टिकली क्या सिखाने वाले हैं वो यहाँ पर दिखाएंगे. राइट, वी आर गोइंग टू लेट यू नो कि हम लोग प्रैक्टिकली क्या सिखाने वाले हैं वो यहाँ पर. पूरा जो सिलेबस है वो एक के बाद एक एक टॉपिक को मैं एक एक लाइन से आपको एक्सप्लेन कर दूंगा. ठीक है, क्लियर? तो 5 मिनट का हम लोग ब्रेक लेते हैं फ्रेंड्स. ठीक है, पर सर आ क्लास रोज रहसे के खाली 9:30-10:30 अमुक दिवस हम कहू छु. ओके, ये हफ्ते में 3 दिन रहेंगे, मंडे वेनसडे एंड फ्राइडे. मंडे को आपको सीखना है, ट्यूसडे को इसके असाइनमेंट करना है, वेनसडे को फिर से नया सीखना है, थर्सडे को आपको असाइनमेंट करना है ताकि कोई एक्सक्यूज ना मिले टाइम नहीं मिले. राइट, वरना आप में से कई लोग क्या बोलेंगे सर टाइम नहीं मिले. राइट, तो वो एक्सक्यूज नहीं चाहिए मुझे. फ्राइडे को सीखना है, सैटरडे को उसको एग्जीक्यूट करना है, संडे को आपको पूरा रिवाइज कर लेना है सुबह में बैठ के आपके खुद को. सो दिस इज हाउ यू कैन लर्न मैक्सिमम फ्रॉम दिस कोर्स. क्लियर एवरीवन? यस सर. व्हेन यू गिव अस द असाइनमेंट, सो सपोजिंग देयर आर 10 स्टूडेंट्स, सो आई मीन द नेक्स्ट लेक्चर यू विल स्टार्ट विद द टॉपिक, हाउ यू विल चेक द असाइनमेंट? असाइनमेंट हम लोग लेक्चर के शुरू में देखेंगे. हमारा लेक्चर शुरू ही असाइनमेंट चेकिंग से होगा. और जो मेरी कमेंट्स होगी वो सबको मैं बता दूंगा. ऑनलाइन होगा ना वो? आपने सपोज इसमें एक्सरसाइज की है, मैं आपको क्लासिक एग्जांपल देता हूँ कि जैसे मैं अभी आपको बता रहा हूँ गूगल क्लास. ठीक है, आपने सपोज एसईओ में ये बंदे ने ये एक्सरसाइज की है, सपोज ये एक्सरसाइज की है उसने, मोनार्क पटेल ने ये एक्सरसाइज की है. इसकी मैं एक्सरसाइज ऐसे ही क्लास स्टार्ट करूंगा, जूम मीटिंग स्टार्ट करूंगा, आपके साथ स्क्रीन शेयर करूंगा, आपको यहाँ पर प्रोजेक्टर पर दिखेगी, सामने वाले को वहां पर दिखेगी, यहाँ पर मैं बोलूंगा कि भाई ये जो इसने किया है वो प्रॉपर किया है लिवोंटा ग्लोबल वेबसाइट पर. क्लियर? ठीक है, हम लोग 5 मिनट का 2 मिनट का ब्रेक लेते हैं, सॉरी, और फिर से हम लोग स्टार्ट करते हैं.
ओके फ्रेंड्स, तो हम लोग इसको स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहला है, जो सबसे पहला आपका लेक्चर होगा, मानी कल मॉर्निंग को जो सेशन होगा आपका, उसमें उसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि कोई भी क्लाइंट अगर आपके अगर आप कोई भी क्लाइंट को हैंडल कर रहे हो तो उसके बिजनेस को सबसे पहले कैसे समझना, सो दैट इज व्हाट यू विल लर्न इन द फर्स्ट सेशन। उसकी स्ट्रेटजी कैसे बनानी है वो आप सीखोगे कमिंग सेशन में। ये रहा आपका पहला सेशन, एससीओ क्वेश्चनर, राइट? दिस इज द फर्स्ट सेशन यू विल, राइट? तो इसमें तीन चीज सीखोगे, स्ट्रेटजी कैसे बनानी है, प्रपोजल कैसे बनाना है और वेबसाइट को ऑप्टिमाइज कैसे करनी है, उसका ओवरव्यू सीखोगे। उसके बिजनेस मॉडल को कैसे अंडरस्टैंड करना है वो सीखोगे, दैट इज व्हाट यू विल लर्न इन द फर्स्ट सेशन। दूसरा सेशन, डोमेन नेम को कैसे चूज करना है, राइट? आपको अगर आपकी वेबसाइट अगर आपने ली बना रहे हो आप शुरू से, तो डोमेन नेम कैसे लेना है, जैसे कि XYZ अहमदाबाद ग्लास रिपेयर है, ट्रेनिंग इन SEO है, शाउट एंड आई है, तो नाम कैसे लेना है। उसके बाद उसको कौन सी टेक्नोलॉजी में बनाना है, होस्टिंग कैसे लेना है, सी पैनल में लॉगिन कैसे करना है, आपका ईमेल आईडी जो धोनी ऐड करता है ना, धोनी नॉर्मली, कि भाई योर वेबसाइट इज नॉट सफिशियंट, यू मस्ट हैव योर डोमेन नेम, योर ईमेल आईडी, प्रोफेशनल ईमेल आईडी एज वेल, @gmail नहीं चलेगा, राइट? आपकी कंपनी के नाम से आपका डोमेन होना चाहिए, तो वो कैसे बनाना है खुद आपको, वो सीखोगे। कॉम्पिटिटर एनालिसिस, कीवर्ड रिसर्च, ये सारी चीज फ्रेंड आप सीखोगे कल, ठीक है? और हर एक सेशन के नीचे आपको ये एक्सरसाइज मिलेगी, राइट? और उसकी जो असाइनमेंट आपको करना है उसकी सैंपल एक्सरसाइज भी आपको वहां पर मिल जाएगी, ठीक है? ओके, सो ये था आपका दूसरा। तीसरा, गूगल फिलोसॉफी, मानी कोई भी बंदा जब गूगल में हायर होता है, राइट? व्हेन गूगल हायर समवन, वो क्या सिखाता है? तो गूगल की वेबसाइट पर लैरी पेज और सर्जी बिन, राइट, जो गूगल के को फाउंडर्स है, जिन्होंने गैरेज में गूगल को स्टार्ट किया था, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी को ड्रॉप करके, वो लोगों ने कौन से विजन के साथ ये कंपनी को स्टार्ट किया था, वो विजन हम लोग सीखेंगे। क्यों जरूरी है? क्योंकि हमें काफी सारा काम गूगल से लेना है, तो गूगल कौन सी थॉट प्रोसेस से अपना अल्गोरिदम बनाता है, कौन सी थॉट प्रोसेस से अपने अल्गोरिदम में चेंजेस करता है, वो आपको यहां से मिलेगा। तो आपको ये फिलोसॉफी का, ये चीजों का हमारे फायदे के लिए या हमारे काम में कैसे इस्तेमाल करना है वो हम लोग सीखेंगे, गूगल फिलोसॉफी एंड प्रिंसिपल। उसके बाद कीवर्ड रिसर्च, यहां से आपका प्योर SEO स्टार्ट होगा। कीवर्ड रिसर्च, कीवर्ड रिसर्च क्या है? आपकी प्रोडक्ट और सर्विस के लिए गूगल पर लोग कौन से वर्ड का इस्तेमाल करके सर्च करते हैं उसको जानना, मानी कीवर्ड रिसर्च। मैं आपको एग्जांपल के तौर पर एक दिखाता हूं, जैसे कि अगर यहां पर गूगल एड्स ली हम, साइनिंग, सपोज मुझे चेक करना है कि भाई मुझे चेक करना है कि गुजरात में डिजिटल मार्केटिंग कंपनी से कितने लोग सर्च कर रहे हैं, मुझे डिमांड चेक करनी है उसकी, तो कैसे चेक करूंगा? टूल्स, उसके बाद प्लानिंग, उसमें कीवर्ड प्लान। पहले ये फ्री था, मैं आपको सिखाऊंगा कैसे फ्री में इसको लेना है, राइट, जुगाड़ करके। डिजिटल मार्केटिंग कंपनी, मैं डिमांड बताता हूं आपको सिर्फ, गेट रिजल्ट, इंडिया में डिजिटल मार्केटिंग कंपनी से सर्च करने वाले लोग कितने हैं? 14,800 पर मंथ। आपको तीन प्रोजेक्ट लेने हैं, ज्यादा नहीं लेने, राइट? तो आप सी, कहने का ये सब कुछ एक ही मतलब है कि डिमांड इज वेरी हाई, आप इमेजिन नहीं करोगे इतनी डिमांड। तो यहां से हमें ये भी पता लगेगा कि कौन से प्लेटफॉर्म पर लोग ज्यादा सर्च करते हैं, तो मोबाइल डिवाइस से 48% लोग, डेस्कटॉप से 51% लोग, ये कीवर्ड से, राइट? तो डिमांड आपकी वेबसाइट हर एक डिवाइस में प्रॉपर दिखनी चाहिए, कौन से लोकेशन पर इसकी डिमांड सबसे ज्यादा है,
right? New Delhi में मानिए अगर जॉब के लिए जाना है तो न्यू दिल्ली इज द बेस्ट प्लेस. बेंगलुरु, मुंबई, हैदराबाद, चेन्नई, ये सारी सिटीज है जहां पर इसके लिए ज्यादा लोग सर्च करते हैं कंपनी से. कंपनी ज्यादा होगी सर्च करते हैं तो कंपनी ज्यादा होगी, कंपनी ज्यादा होगी तो एम्प्लॉयमेंट ज्यादा होगा. सिंपल राइट. तो यहां से आप अपने बिजनेस की या क्लाइंट के बिजनेस की डिमांड का डिवाइस वाइज उसकी डिवाइस वाइज उसकी मार्केट शेयर का तो टोटल सर्च है उसका, और सिटी वाइज उसकी मार्केट शेयर को स्टडी कर सकते. क्लियर? तो ये सीखोगे फ्रेंड्स आप तीसरे सेशन में आपके बिजनेस के लिए. उसके बाद पेज ऑन पेज अगर टॉप में आना है ये तो जरूर सीख लिया, पता लग गया डिजिटल मार्केटिंग कंपनीज हॉट वर्ड. टॉप में आना है तो कैसे आना है? टॉप में आना है तो हमारे पास जो हमारे 16 साल का जो एक्सपीरियंस है उसमें हमने जो तैयार किया है वो मैं आपको बताऊं. ये फॉर्मेट आपको इंटरनेट पर कहीं पर भी नहीं मिलेगा, ये हमारा खुद का तैयार किया हुआ है, रेडीमेड नहीं है, ये हमारी मेहनत से बना है. कीवर्ड कौन से वर्ड से लोग एंटर ढूंढते हैं, उसकी डिमांड कौन से पेज पर उसको टारगेट करना है, आपको टाइटल कैसे बनाना है. टाइटल क्या है? जब आप कोई भी चीज को सर्च करते हो, मैं यहां पर दिखाता हूं आपको, राइट. सपोज यहां पर आपको चिराग शाह मिला, राइट. तो यहां पर क्यों गूगल ने हमको प्रायोरिटी दी, यहां पर आप देख सकते हो कि हमने टाइटल को ऑप्टिमाइज किया, देख रहे हो आप, दिस इज टाइटल. तो ये टाइटल को बनाना कैसा है, कैसे है, ये यहां पर सीखो कि भाई उसकी लेंथ है वो 75 कैरेक्टर से कम होनी चाहिए. जो टाइटल है वो टाइटल केस में होना चाहिए. टाइटल केस मानी हर एक वर्ड का पहला कैरेक्टर कैपिटल, दैट इज कॉल्ड टाइटल केस. उसके बाद जो आपके टॉप मोस्ट कीवर्ड है उसको सबसे पहले रखो. ये जो सारी चीजें है वो पूरा टाइटल, डिस्क्रिप्शन, हेडर, इमेज ऑल्टर टाइटल एंड सो मेनी अदर थिंग्स, ये उसके बाद के सेशन में सीखोगे आप पेज ऑन पेज. उसके बाद इमेज ऑल्टर टाइटल, तो जैसे अगर मैं यहां पर लेकर जाता हूं, राइट, अगर यहां पर लेकर जाता हूं तो मुझे चिराग शाह डिजिटल मार्केटिंग कंसल्टेंट ऐसा नाम दिखता है तो वो ऑल्टर टैग यहां पर आपको मिलेगा, मिला आपको, राइट. वेन एवर यू मूव योर कर्सर टू द इमेज, when if you have added title and meta, title and alter and title tag, you will be able to see that what this image represent, that is called title tag. ये कैसे काम में आएगा वो हम लोग ट्रेनिंग में देखेंगे, पहले तो ये आप लोग सीखोगे. उसके बाद टूल्स, सो टूल्स का कैसे इस्तेमाल करना है. सपोज मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं कि ये वेबसाइट में मुझे दो चेंज करना है कि भाई ये निकाल देना है, क्लासरूम ट्रेनिंग अवेलेबल नहीं रखना है, सबको पता है अभी सब कुछ चालू हो गया है. तो मैं हम लोग क्या करते थे अब तक, इसका स्क्रीनशॉट लेकर या वर्बली डेवलपर को या डिजाइनर को बोल देते कि भाई क्लासरूम ट्रेनिंग अवेलेबल काटना, राइट, जस्ट रिमूव इट. लेकिन दिक्कत क्या होती थी, दोनों में कम्युनिकेशन गैप होता. कैसे कम्युनिकेशन गैप होता था, वो ये आइकॉन को नहीं निकालता था, इसको ही निकाल देता, राइट, क्योंकि ज्यादातर डिजाइनर और डेवलपर रॉबोट होते, राइट, आपने जितना बोला वही करेंगे, बोलो खुद नॉर्मली नहीं सोचते. तो कम्युनिकेशन गैप कैसे कम करना है, और ऑसम स्क्रीनशॉट करके एक प्लगइन है, बेहतरीन प्लगइन है, कैसे कम्युनिकेशन गैप बहुत कम कर देता है. कैसे करता है, कैप्चर राइट सिलेक्टेड एरिया, इसको पहले बंद कर दो, बंद करो सिलेक्टेड एरिया, यहां से पहले इसको कैप्चर करो, कैप्चर कर लिया, यहां से कैप्चर करो, कैप्चर करने के बाद यहां पर उसको हाईलाइट करो. एमएस पेंट भूल जाओगे आप, इसको अगर ले लिया, रिमूव दिस फ्रॉम ऑल द पेजेस एंड चेक इट लुक्स एंड चेक हेडर लुक्स परफेक्ट इन मोबाइल एंड डेस्कटॉप डिवाइस.
ठीक है, ये मैंने बोल दिया, डन किया, कॉपी इमेज की, मेल ओपन किया, कंपोज किया, कंपनी के डेवलपर को ईमेल किया, उसके अकाउंट मैनेजर को सीसी में रखा, आप देखना कितना टाइम हुआ, सेंड, डन, न्यू मैसेज। आ गया, अगर यही चीज आप एमएस पेंट से करते तो कितना टाइम लगता। दूसरी उसकी एक ड्यूटी बताता हूं, आप खुश हो जाओ, इसको आप ड्राइव पर भी स्टोर कर सकते हो लाइफ टाइम, अगर इसको रखना है। व्हाट यू कैन डू, सेव इट इनटू द ड्राइव, गेट शेयरेबल लिंक, मनी एनीवन विद लिंक कैन ओपन, अपलोड, कॉपी, अभी आप दुनिया के कोई भी कोने से इसको ओपन कर सकते। So, आप शेयरेबल लिंक को भी बना सकते हो। क्लियर, कहने का यह मतलब है कि ऑसम स्क्रीनशॉट इज द टूल विथ विच इसको आप रिकॉर्ड भी कर सकते हो आपकी स्क्रीन को। अगर मूवेबल चीज दिखानी है, मुझे अगर बैनर में कोई दिक्कत है और दिखाना है, व्हाट आई कैन डू, आई कैन ओपन ऑसम स्क्रीनशॉट एंड आई कैन रिकॉर्ड इट और इसको सीधा यूट्यूब पर अपलोड कर सकते हो। क्लियर, सो विद द हेल्प ऑफ दिस टूल यू कैन मेक योर जॉब ईजी। ऐसे 100 से ज्यादा टूल है। दूसरा एक टूल दिखाता हूँ, सपोज मुझे चेक करना है कि मेरी वेबसाइट आईफोन में कैसे दिखती है, तो ऐसा तो जरूरी नहीं है कि हर एक डिवाइस को मैं यहां पर लाऊं। हाउ आई कैन डू, रिस्पॉन्सिव टेस्टर, आपको 50 से ज्यादा डिवाइस में आईफोन XR में कैसे दिखेगी, आईफोन XS में कैसे दिखेगी, गैलेक्सी S9 सारा आपको मिल जाएगा। हर एक डिवाइस लाने की जरूरत नहीं है, हर एक डिवाइस टेस्टिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ये टूल आपकी जो एफर्ट है वो 1/4 कर देगी फ्री ऑफ कॉस्ट। रिस्पॉन्सिव व्यूअर एड ऑन है, इट इज एड ऑन, गूगल एड ऑन। तो ऐसे 100 से ज्यादा टूल है जिससे मैं आपका काम डिजिटल मार्केटिंग में, जो नॉन प्रोफेशनल बंदा है, जो नॉन एक्सपीरियंस बंदा है, वो जो काम एक घंटे में करता है वो आप कैसे 10 मिनट में करते, वो आप सीखोगे। ठीक है, ऐसे 100 से ज्यादा टूल्स है, अलग अलग है, जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं, जो मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, IRCTC में अगर टिकट को फास्ट फिल करना है कैसे करते हैं वो सिखाऊंगा। IRCTC तो एक एग्जांपल है आपके लिए, तो आपका SEO का काम है, वो कैसे करते हैं वो मैं बताऊंगा। साइट ऑन पेज, तो टेक्निकल साइट, जो SEO की जितनी भी टेक्निकल चीजें है वो कैसे टेक केयर करना है वो आप यहां से सीखो, समझ रहे हो। और पूरा 15 साल के मेहनत में जो सीखा है वो यहां पर करके रखा है, दिमाग में कुछ भी नहीं है। होस्टिंग कैसे रखना है, बैंडविड्थ कितनी चाहिए, सर्वर लोकेशन क्या लेना है, SSL कोड कैसे टेस्ट करना है, वो सारी चीज आप सीखोगे फ्रेंड्स साइट ऑन पेज। क्लियर, उसके बाद लोडिंग टाइम को कैसे कम करना है, कंटेंट को कैसे बनाना है, राइट। हमने ऐसा टूल हम आपको देंगे, मैं आपको दिखाता हूं, कि आपकी प्रोडक्ट और सर्विस के रिलेटेड, ध्यान से सुनना, लोग कौन कौन सी क्वेरी लोगों को होती है वो यहां से मिल जाएगा। सपोज मुझे डिजिटल मार्केटिंग के लिए जानना है कि जो डिजिटल मार्केटिंग में जिसको इंटरेस्ट है और जो इंडिया में है ना, ये लैंग्वेज लग रही है मुझे, नहीं ये यूके है, इंडिया कहां हो गया, सर्च। तो ये टूल से आपको पता लग जाएगा कि इंडिया में डिजिटल मार्केटिंग के रिलेटेड कितने वेरिएशन से
लोगों को क्वेश्चंस रहते हैं, राइट? समझ रहे हैं? आर से कौन सॉरी आर से कौन से क्वेश्चंस होते हैं, कैन से क्या होते हैं, हाउ, व्हाट, व्हेन, वेयर एंड सो ऑन, ठीक है? आपका काम ये क्या करेगा फ्रेंड्स, आसान कर देगा। सो ये चीज आप सीखोगे इसमें कंटेंट जनरेशन में। बैकलिंक कैसे बनानी है, राइट? हमारे पास टूल है, मैं आपको दिखाता हूं। कॉम्पिटिटर की बैकलिंक को कैसे जानना है, एचरेफ करके हमने पे टूल लिया है, राइट? वी यूज टू पे 1.5 लाख पर ईयर फॉर दिस टूल। और मोबाइल तो है चार्जिंग, राइट? सो यहां से आप चेक कर सकते हो कि किस तरीके से कॉम्पिटिटर क्या कर रहा है, उसकी पूरी स्ट्रेटजी को कॉपी कैसे कर सकते, राइट? विद द हेल्प ऑफ द टूल नेम्ड एचरेफ। स्लाइड शेयर, कैसे आपको पीपीटी में प्रेजेंटेशन बनाना है, राइट? हाउ यू कैन क्रिएट द प्रेजेंटेशन इन द पीपीटी, वो आप लोग सीखोगे स्लाइड शेयर में, राइट? ब्लॉग पोस्ट कैसे करना है, वर्डप्रेस को इस्तेमाल करके कैसे ब्लॉग पोस्ट करना है वो सीखोगे। कन्वर्जन ऑप्टिमाइजेशन, ये मेरा फेवरेट टॉपिक है। व्हाट इज कन्वर्जन ऑप्टिमाइजेशन, मैं आपको क्लासिक एग्जांपल देता हूँ। जब हमने शुरू में ट्रेनिंग देना शुरू किया तो हम लोगों ने, ये फ्री डेमो है, डाउनलोड सिलेबस है, ये सारी चीज हेडर में नहीं रखी, राइट? लेकिन हमें पता लगा विद द एक्सपीरियंस कि फ्री वर्ड सामने वाले बंदे को अट्रैक्ट करता है, तो हमने क्या किया, फ्री डेमो लेक्चर। ओला ने पहली राइड क्या दी थी, फ्री। उबर ने क्या दी थी, फ्री। रिलायंस ने एक साल तक क्या दिया था, फ्री, राइट? जोमेटो ने क्या किया था, बहुत बढ़िया डिस्काउंट दिया था। स्विगी ने, तो ये एक कॉमन स्ट्रेटजी कि सामने वाले को सबसे पहले ये रियलाइज करवाओ कि इसकी क्या अहमियत है उसकी लाइफ में, या तो उससे उसमें क्या वैल्यू एडिशन होता है, या तो उससे उसकी लाइफ कैसे आसान होती है, ये रियलाइज करवाओ, उसके बाद वो अपने आप एक्शन लेगा। दैट इज द पर्पज ऑफ दिस फ्री स्ट्रेटजी। तो ये करने से क्या फायदा होगा, लीड हमारी 3 times बढ़ गई। क्या हुआ फ्रेंड्स, लीड। तो ये कन्वर्जन ऑप्टिमाइजेशन कि वेबसाइट पर कौन सी जगह पर क्या रखना है, वेबसाइट पर कौन सी जगह पर क्या रखना है, ताकि सामने वाला बंदा मोटिवेट होकर आपको कॉन्टेक्ट करे, या तो आपसे प्रोडक्ट्स ले। ई कॉमर्स में प्रोडक्ट आएगा, सर्विस वेबसाइट में लीड आएगा। तो ये पूरी प्रोसेस हमने बनाकर रखी है, मैं आपको दिखाऊंगा। यहां से आपको मिलेगा, कि आपको एक मिनट हेडर में क्या रखना है, जनरल पॉइंट्स, ब्राउजर का थीम कलर कैसे चेंज करना है, H1 में क्या रखना है, H2 में क्या रखना है, फॉन्ट साइज आपकी कितनी होनी चाहिए वेबसाइट पर, ये सारी चीज पूरी हमने रखा। चैट फीचर्स कैसे रखना है, फ्रीज हेडर को कैसे फ्रीज कर रहा है जो आपका टॉप में है, तो ये सारी चीज हमने प्रोसेस बनाकर रखी है, जिससे क्या होगा, आपके पास जो वेबसाइट आती है उसमें आपको चेक कर लेना है कि इसमें से कौन से पॉइंट मेक सेंस करते हैं और उसको आप इंप्लीमेंट कर सकते हो। और बिलीव मी फ्रेंड्स, ये इंप्लीमेंट करके आपकी लीड, मैं बैट मार के बोलता हूँ, डबल होगी, डबल होगी, राइट? मानी अगर अभी 100 बंदे आते हैं आपकी वेबसाइट पर और एक बंदा कॉन्टेक्ट करके जाता है, इससे मिनिमम दो ज्यादा आपको कांटेक्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि ये 100% प्रूवन स्ट्रेटजी है कि ये चलती ही है, राइट? तो ये चीज जो है ये आप सीखोगे कन्वर्जन ऑप्टिमाइजेशन। उसके बाद लोकल बिजनेस, यू ऑलरेडी अवेयर, मैंने आपको गोपी से इनसाइट में करके दिखा दिया है, राइट? उसके बाद गूगल एनालिटिक्स, सो गूगल एनालिटिक्स इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट? मैं आपको यहां पर दिखाता हूं।
राइट, गूगल एनालिटिक्स इज सच अ ब्यूटीफुल थिंग कि आप आपकी वेबसाइट पर आए हुए यूजर को एनालाइज कर सकते हो. कैसे? यहाँ पे यहां से अगर मुझे चेक करना है कि भाई मेरी वेबसाइट पर आने वाले लोग कौन से दिन पर मेरी वेबसाइट पर सबसे ज्यादा आते हैं, कौन से रीजन से सबसे ज्यादा आते हैं, मैं सैंपल साइज को थोड़ा बढ़ा देता हूं. ये ट्रेनिंग इन एसईओ गलत लग रहा है, ये और ट्रेनिंग इन एसईओ में जाना पड़ेगा. आ गया, सबसे ज्यादा मुझे जो लीड मिलती है वो कहां से मिलती है? इंडिया से. 122 लोगों ने मुझे इंडिया से किया, उसके बाद यूएस, उसके बाद आयरलैंड में, उसके बाद यूएई से. यूएई से लोग काफी कांटेक्ट करते, काफी मानी चार ही लोगों ने किया, वैसे ज्यादा नहीं किया. यूएस, ऑस्ट्रेलिया, तो ये सारी जगह पर आपको एक क्लैरिटी मिलती है कि और कौन कौन से लोकेशन है जहां पर आप प्रमोशन करके वहां पर एनआरआई को टारगेट. You are getting my point? तो ये डेटा है जिसको आप कैपिटलाइज कर सकते हो आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटजी को ऑप्टिमाइज करने में. क्लियर? उसके बाद आपको ये जानना है कि भाई मोबाइल से कितने आते हैं, डेस्कटॉप से कितने आते हैं. क्लियर? डेस्कटॉप से कितने लोग आते हैं? अप्रोक्सीमेटली 65% या 66, मोबाइल से 32. क्लियर? कौन से दिन पर सबसे ज्यादा लोग आते हैं? राइट, सो सबसे ज्यादा यूजर जो आते हैं वो 0 मानी संडे, राइट? सॉरी, मंडे को हम ऐड दिखाते ही नहीं है इसलिए सीधा 2 है. ट्यूसडे, वेनसडे, थर्सडे, फ्राइडे. थर्सडे को सबसे ज्यादा लोग आते, समझ रहे हो आप? सो ये आप मार्केटिंग स्ट्रेटजीज के हिसाब से ऑप्टिमाइज करते हो. आपने देखा 1 नहीं है. क्यों 1 नहीं है? हम लोग मंडे को ऐड नहीं दिखाते. क्यों नहीं दिखाते? क्योंकि पास्ट एक्सपीरियंस में मंडे को हमें लीड मिलती ही नहीं, सो पैसे इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है. क्लियर? सो ये सारी डिटेल्स आप एनालिटिक्स में सीखो. उसके बाद गूगल एड्स को कैसे एनालाइज करना है, कैंपेन कैसे बनाना है, आरओआई, मैंने सर्विस का आरओआई आपको कैलकुलेट करके दिया. 100, एक क्लिक का 100 रुपए है, 100 लोग क्लिक करेंगे 10,000, उसमें से 2 लोग कन्वर्ट होंगे, 40,000 हमारी रेवेन्यू होगी. वो आरओआई कैलकुलेशन, वो कैसे करना है. ईमेल मार्केटिंग कैसे करना है, राइट? ईमेल की सब्जेक्ट लाइन कैसे लिखनी है, कॉन्टेंट में क्या रखना है, कौन से टाइम पर भेजना है, उसका ऑटोमेशन कैसे करना है, वो सारी चीज हम लोग ईमेल मार्केटिंग में आपको सिखाएंगे. ऑटोमेशन इज द फ्यूचर. एफिलिएट मार्केटिंग, सो कंटेंट मार्केटिंग इसमें मेन है. कंटेंट कैसे बनाना है और लिखना है वो एफिलिएट मार्केटिंग में हम आपको सिखाएंगे. मोबाइल, सो मोबाइल डिवाइस में आपकी वेबसाइट को कैसे दिखाना, क्योंकि हमने देखा कि 48% लोग डिजिटल मार्केटिंग कंपनी से मोबाइल डिवाइस से ढूंढ रहे. सो वैसे सिनेरियो में इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट योर वेबसाइट शुड लुक्स प्रॉपर responsive in all the devices, especially in the mobile device. Social media marketing. So social media marketing में सबसे पहले कौन से platform को choose करना है? ऐसा नहीं है सब जगह पर काम करना शुरू कर देंगे. No. Facebook पर काम करना है, LinkedIn पर करना है, Twitter पर करना है, Instagram पर करना है कि Pinterest पर करना है कि YouTube पर करना है, कौन से platform पर करना है. उसके बाद अपने follower को कैसे बढ़ाना है, उसकी image को Canva भी मैं आपको सिखाऊंगा. राइट, कैनवा को इस्तेमाल करके आपको इमेज कैसे बनानी है, दैट इज ऑल्सो यू आर गोइंग टू लर्न. राइट, यहां से आप उसको देख सकते हो. जैसे हमने ये पोस्ट बनाई थी परसों जिसमें बहुत 100 से ज्यादा फॉलोअर्स मिले थे. व्हेन लीड कम्स मोर देन क्लाइंट्स एक्सपेक्टेशन, अकाउंट मैनेजर का मुंह ऐसा होता. राइट, क्लियर? तो ये मैमे है, मैमे टाइप का. सो दिस विल हेल्प यू टू
बेसिक टाइप की जो डिजाइन है वो आप खुद बना सकते हो और किसी की जरूरत नहीं। तो ये आप सीखोगे सोशल मीडिया में, फेसबुक पेड मार्केटिंग, ट्विटर मार्केटिंग, लिंक्डइन मार्केटिंग, लिंक्डइन में प्रोफाइल कैसे बनानी है, पेड में कस्टमर को कैसे ढूंढना है, वो सारी चीज आप लिंक्डइन में सीखोगे। वर्क रिपोर्ट स्ट्रेटजी कैसे बनानी है सबसे इंपॉर्टेंट, जो नॉर्मली बहुत कम लोग जानते हैं। अगर आपके पास कोई प्रोजेक्ट है या आप कोई प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हो तो स्ट्रेटजी, पहले मंथ में क्या काम करना है, दूसरे मंथ में क्या काम करना है, वो सारी यहाँ पर हमने लिखा है। कैसे उसको एग्जीक्यूट करना है वो सारी चीज हमने स्ट्रेटजी के फॉर्म में यहाँ पर रखी। क्लाइंट को वर्क रिपोर्ट कैसे भेजना है, क्लाइंट को वर्क रिपोर्ट कैसे भेजना है, हाउ यू शुड सेंड द रिपोर्ट। तो ये एक टेम्पलेट है इसका, राइट, कि भाई गूगल एनालिटिक्स में कितने लोगों ने आपकी वेबसाइट को देखा, कितने यूजर्स थे आपके, कितने गोल कंप्लीट हुए, कितने कीवर्ड से आप टॉप में हो, कौन कौन से लोकेशन से आपकी वेबसाइट को विजिट आ रहा है, फेसबुक में आपका परफॉर्मेंस कैसा है, ये डेटा जनरेट होने में थोड़ा टाइम लगता है, गूगल एड्स में आपका परफॉर्मेंस कैसा है, आपका रैंकिंग कैसा है, सभी आप जो वेबसाइट पर काम कर रहे हो और नेक्स्ट मंथ में आप क्या एक्टिविटी करने वाले, ठीक है। सो दिस इज हाउ यू कैन लर्न हाउ टू सेंड द रिपोर्ट टू द क्लाइंट, क्लियर। सो ये सारी चीज आप सीखोगे और ये इंटरनेशनल लेवल का फॉर्मेट है, तो आपको ये बहुत काम में आएगा जब आप आपके क्लाइंट को भेजोगे, ठीक है, राइट। सो इंटरव्यू कैसे प्रिपेयर करना है, यस दिस इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट, मैं आपको दिखाता हूँ। जब आप कोई भी जगह पर इंटरव्यू देने के लिए जाते हो तो मेरे पास फुल प्रूफ स्ट्रेटजी है, आपका सिलेक्शन होने के चांसेस डबल हो जाएंगे, 100% डबल हो जाएंगे। ये स्ट्रेटजी से मैं आपको एक मेरा किस्सा सुनाता हूँ। ब्लर पॉइंट करके शाहीबाग में एक कंपनी है जो 2015 में दे वर रेडी टू पे मी 1.5 लाख INR इन 2015। ये स्ट्रेटजी में कुछ नहीं है, आप जहां पर भी इंटरव्यू देने के लिए जाते हो उसके लिए थोड़ी तैयारी करके जाओ, उसको आप कैसे फायदा करवा सकते हो उसको रिटर्न में लेकर जाओ, सिंपल। लेकिन रिटर्न में क्या लिखना है वो मैं ट्रेनिंग में सिखाऊंगा, राइट। तो ये पूरा है, आप ये आर्टिकल ओपन है, यू कैन रीड इट, राइट। ट्रेनिंग इन SEO इंटरव्यू प्रिपरेशन से सर्च करोगे आपको मिल जाएगा, राइट। और इसका ये वीडियो भी, राइट, जो 2019 में मैंने बनाया, तो ये वीडियो और ये उसकी पूरी डिटेल है कि इंटरव्यू से पहले, इंटरव्यू जब आपको ऑफर आती है तब और इंटरव्यू देते वक्त, तीन फेज में आपको कैसे तैयारी करनी है, रिज्यूम कैसे बनाना है, वो भी इसमें आएगा। तो यहाँ पर हम लोग रुकते हैं फ्रेंड्स, आई होप यू फाइंड दिस सेशन मीनिंगफुल एंड हेल्पफुल, ठीक है। अभी हम लोग कल मिलेंगे सुबह 9 बजे, राइट। जिसको भी रजिस्ट्रेशन करना है, राइट, वो 1000 INR ये नंबर पे 9974360053 ये नंबर पे रजिस्ट्रेशन करवा सकता है, ठीक है। या तो हमने यहाँ पर वेबसाइट पर भी शायद लिंक रखी है, अगर आपको क्रेडिट कार्ड से करना है पेमेंट, राइट, कोर्स पेमेंट यहाँ से भी आप कर सकते हो, राइट। यहाँ से भी अगर आपको पूरी फीस पे करनी है या आपको पार्शियली पे करना है, यू कैन मेक द पेमेंट, राइट। कल हमारा सेशन होगा सुबह 9 बजे और जिसमें हम लोग डिजिटल मार्केटिंग क्वेश्चनर, कोई भी क्लाइंट आपके पास आता है या आप कोई भी बिजनेस का काम करते हो तो सबसे पहले क्या करना है, दैट यू विल लर्न इन
टुमारो सेशन, कल हम लोग डिसाइड करेंगे। एक बार आपको कल कॉल भी आएगा निर्मित भाई का, तो हम लोग कल बैच को थोड़ा फॉर्मेट कर देंगे, राइट? ठीक है, ओके। आई होप यू फाइंड दिस सेशन हेल्पफुल, राइट? और आप लोग एक हमें फेवर कर सकते हो, राइट? अगर आपको लग रहा है कि ये सेशन आपको काम में आया है, आप में मिनिमम 5 चीजें सीखी है, तो ट्रेनिंग इन एसईओ, राइट, ट्रेनिंग इन एसईओ को सर्च करके मैं आपको लिंक देता हूं। यहां पर प्लीज हमें हमारा आपका ऑनेस्ट फीडबैक दीजिए, राइट? वी वांट योर ऑनेस्ट फीडबैक हियर कि आपको ये सेशन कैसा लगा आज, राइट? प्लीज हमें आपका फीडबैक दीजिए, ये हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो बूस्ट करेगा, राइट? आपके लिए 5 मिनट का ये काम है, बट आई वुड रिकमेंड दैट यू शुड डू इट, राइट? तो आप यहां से हमें इस पर क्लिक करके आपका ऑनेस्ट फीडबैक यहां पर रख सकते हो। तो हम लोग 2 मिनट, आप लोग जब फीडबैक दे देते हो तब तक मैं रुकता हूं, राइट? उसके बाद हम लोग कल मिलेंगे, राइट? वी आर गोइंग टू मीट टुमारो एट 9 in the morning, एंड आई होप कि आपको ये सेशन हेल्पफुल हुआ है और इससे आप में वैल्यू एडिशन हुई है जो पर्पस से आप करने आए हो। अगर किसी को कोई क्वेश्चन है तो वो मुझे पूछ सकता है अपने माइक अनम्यूट करके इन बिटवीन। इफ एनीवन हैव एनी क्वेश्चन दे कैन आस्क मी। इंटर्नशिप तो हमारे भी दूर है। You also hire for internship. After how many lectures you will decide that this fellow is SEO के बाद? After full SEO. क्योंकि SEO में जितने lectures हैं वहाँ से ही मुझे पता लगेगा कि सामने वाले बंदे में कितना potential है या वो कितना serious है training के। एक महीने के बाद, समझे ना? उसके बाद ही मुझे पता लगेगा। एक वीक में या 2 वीक में मुझे नहीं पता लगेगा, पूरे वो होगा तो पता लगेगा कि भाई वो इसमें कितना पोटेंशियल है और वो कितना सीरियस है। ओके फ्रेंड्स, तो यहां पर हम लोग रुकते हैं। नाउ वी आर गोइंग टू मीट टुमारो। थैंक यू, टेक केयर।